and a warm welcome to one and all. On behalf of Marwadi Sammelans, B.M. Ruya Girls College and Sitaram Devra Institute of Management Studies, affiliated to the SNDT Women's University, myself, Mrs. Ajita Gopinath, welcome you all to the 10th day of National Webinar Series on National Education Policy 2020, Prospects and Challenges in Higher Education. Today's webinar focuses on mainstreaming and inclusion of students with special needs, organized by Psychology Unit, Counseling Cell Mantrana, in association with Internal Quality Assurance Cell of our college. We welcome respected principals, professors, department heads, educators, teachers from various fields of education across India and abroad, and students from various colleges and universities, teaching and non-teaching staff, and dear parents. We are privileged to have and welcome our resource persons. We invite respected Professor Saroj Sharma, Chairperson, National Institute for Open Schooling, Noida, India. We invite respected Dr. Hemlata, Director, National Center for Disability Studies, Indira Gandhi National Open University, New Delhi. We are happy to welcome our own management, the Marwadi Sammelan. We invite Honorable President Advocate Sushil Vyasji, respected Secretary Shri Suresh Devraji, respected Trustee and Convener of B.M. Ruya Girls College, Shri Shrikant Dalmiaji, and respected Convener of Sitaram Devra Institute of Management Studies, Shri Vijay Singhalji. We welcome everybody once again. Seeking the blessings of the Almighty before commencing any program is a tradition followed in our college. So we make an auspicious beginning to today's webinar with the college prayer. Ya Kundendu Tushar Har Dhavala, Ya Shubhra Vastravrita, Ya Veena Varadanda Mandita Kara, Ya Shweta Padmasana, Ya Brahma Chuta Shankara Prabhrutibhir, Devai Sada Vandita, Samam Patu Saraswati Bhagavati, Nishesha Jadyapaha. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Tu hi Ram hai, Tu Rahim hai, Tu Kareem Krishna Khuda hua, Tu hi Vahe Guru, Tu Isha Masih, Har naam mein tu sama raha. Sarve bhavantu sukhina, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukha bhag bhave. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, Mrityorma Mrutangamaya. Om Shanti, Shanti, Shanti. Thank you, ma'am. May I request everybody to please rise as a mark of respect as we play the SNDT University song. Yeah.
Thank you very much, Kashyap sir. Before we proceed, it's a humble request to all participants to please follow the rules of the webinar. Kindly mute yourself and keep the cameras off so as to avoid any distractions or disturbances. The feedback link will be provided both to the YouTube and the Meet audience at the end of the webinar. We, as educators, believe that a classroom should be a place where a mistake is not to be feared, but viewed as a learning experience. A strong education system reaches out to all learners, including the differently abled, like the visually impaired, the physically challenged, and others. Learning differences and other disorders receive a lot of attention today. However, a number of history's most beloved figures, like Albert Einstein and Helen Keller, who was blind as well as deaf, overcame their limitations with great success, having excelled in the area most affected by their disability. It's surprising to learn that one of the greatest mystery authors, Agatha Christie, was unable to write legibly. Although she had excellent reading skills and had the ability to develop detailed plots, she dictated her novels and mystery stories due to her poor handwriting. So also, Leonardo da Vinci apparently had nearly as many learning disabilities as talents. In some cases, differences in neurological processing give individuals extraordinary focus, creativity, and unique perspectives. NEP 2020 aims to ensure equity and inclusion in and through education by addressing all forms of exclusions and marginalization, disparity, vulnerability, and inequality in education. This shared understanding has to be developed in consultation with all the relevant stakeholders, with the only objective, leave no child behind. The experts present today will provide their insights on this very important topic in the field of education. I now request our Honorable Principal, Dr. Santosh Paul Karp, to please address the audience. Good morning and a warm welcome to you all, the respected members, Marwadi Sammelan, President Marwadi Sammelan, Advocate Sushil Vyasji, eminent speakers for today's webinar, Professor Sarosh Sharmaji, Chairperson, National Institute for Open Schooling, Noida, Dr. Hemlata, Director, National Center for Disability Studies, Indira Gandhi National Open University, New Delhi, Honorary Secretary of Marwadi Sammelan, respected Suresh Devraji, Convener of B.M. Ruya Girls College, Shri Shrikant Dalmiaji, Convener of Sitaram Devra Institute of Management Studies, Shri Vijay Kumar Singhalji, all the other honorable members from management, principals, our colleagues, teachers, scholars, and friends from various universities and institutions all over India, teaching and non-teaching staff of our institutes, B.M. Ruya Girls College, Sitaram Devra Institute, Management Studies, alumni, and dear students. Today, I once again welcome you all at the 10th webinar of this series, NEP 2020, Prospects and Challenges in Higher Education, Day 10, which is organized by Psychology Unit and Counseling Cell Mantrana in association with Internal Quality Assurance Cell of Marwadi Sammelan's B.M. Ruya Girls College and Sitaram Devra Institute of Management Studies. Experts of today's webinar will enlighten us on mainstreaming and inclusion of students with special needs. India has witnessed visible improvement in education, especially with regard to education infrastructure and students' enrollment in the recent years.
Despite significant improvements in many crucial areas, Indian education system continues to grapple with challenges of inequity and exclusion. Access to quality school education is still a dream for most rural population as well as the vulnerable and marginalized groups. This is even more acute in the higher education sector. The National Education Policy 2020 recognizes that certain groups are grossly underrepresented in the existing educational systems. The policy attempts to address the growing inequality and inequity existing in country's education system today. To specially address educational needs of all the such students, NEP has clubbed gender identities, socio-cultural identities, geographical identities, disabilities, and socio-economic conditions to create a new social group called socially and economically disadvantaged group. The policy bases most of its objectives on creating inclusivity around these groups. In our society, there are children with disabilities who face discrimination and negative attitude in day-to-day life. This is because of their inability to act smoothly for certain things like a normal person. This inability may be of any one or multiple type. Actually, a large portion of such children are not disabled completely. They have some special requirements in comparison to normal one. They are called as children with special needs, we all know. It is necessary to ensure that all children enjoy their basic human rights without discrimination. Disability inclusion must be mainstreamed in all policies and plans. This applies to education systems also, which need to promote inclusion by ensuring the presence, participation, and achievement of all children, including children with disabilities. 2016 Rights of Person with Disability Act and its provision for inclusive education defined as a system of education where students with and without disabilities learn together. These recommendations include non-discrimination in schools, accessible infrastructure, reasonable accommodations, individualized supports, etc. But the fact is the percentage of such students being educated or attending school beyond primary school or completing secondary education is very less. Through its recommendations, NEP asserts that children with disabilities will have opportunities for equal participation across the educational system. For children with disabilities, four important aspects, that is school choice, teacher and special educators, assessment and curricula, and most of all, exact terminology of inclusion and disability should be looked into with utmost care. Success of the policy is contingent on the availability of teacher educators. There is a grave shortage of special educators. We must accept. The policy has provisions for recruitment of special educators with cross-disability training, which incorporates disability awareness within teacher education. These include short-term specialization courses to teach children with disabilities and modules on teaching children with disabilities within existing programs, where teachers will be trained to recognize and identify disabilities, particularly specific learning disabilities. Parents of children with disabilities have safety concerns with transportation and other things in some cities. The NEP states about neighborhood schools, special schools, and home-based education as options for the education of children with disabilities. However, there are several questions that remain unanswered too. The policy states that home-based education will be audited based on the norms in the RPWD.
An audit of home-based education is essential as there are concerns about how children are identified to receive the provision and the quality of education provided to them. Block-level special educators have highlighted several challenges till today they faced in providing home-based education, including time and resource constraints. Cultural norms and safety and lack of clear curriculum and assessment are there too. The policy also states the National Assessment Center Parakh will ensure accessible assessment guidelines for children with learning disabilities. In due course of time, we may receive further clarifications regarding guidelines of quality, curriculum, certification, or infrastructure. Though the policy states that curricular changes will be made in consultation with National Institute under the Department of Empowerment of Persons with Disabilities, it must ensure that the curriculum is designed to be flexible, considers individual difference and strength, and offers multiple means of engagement, assessment, and representation of knowledge. Importance of this policy cannot be understated, as it has done well by loudly recognizing the challenges faced by gendered categories, minorities, and children with special needs. It has also done well in terms of proposing a series of laudable steps. We understand that major challenges and concerns are regarding infrastructure, institutional or peer support, and most of all, implementation of the policy in proper manner. We hope that all students with disabilities be educated in the least restrictive environment and that their unique needs are met, so that when they are provided with the proper tools, these students too have the opportunity to succeed along with their other peer members. It seems that the aim of equity and inclusion is now at the heart of new national education policy. In addition to government, the family as well as society should also come forward for universalization of education for each and every child with special needs, which in true sense will lead us to see more Ravindra Jains, Arunima Sinhas, Sudha Chandrans, Preeti Srinivasans, Bharat Kumars, and so on, resulting in Samarth, Sashakt, and Samriddh Bharat. ढेरों सुधारों की प्रक्रिया एवं विकास की बहुविध धारणाओं और अवधारणाओं के बीच हमें यह ध्यान रखना होगा कि समाज के हर घटक का, प्रत्येक व्यक्ति का सही निर्माण हुए बिना न तो श्रेष्ठ परिवार का निर्माण एवं विकास संभव है और न ही समाज और राष्ट्र का सशक्तिकरण। ये सच है कि हर बदलाव से अक्सर लोग डरते हैं और उसे बहुत आसानी से स्वीकार भी नहीं करते। केवल एक चीज है जो बदलाव को असंभव बनाती है, वो है असफलता का डर। सफल होने के लिए सफलता की इच्छा असफलता के डर से ज्यादा बड़ी होनी चाहिए। यदि आप डर पर विजय पाना चाहते हैं, तो बैठे बैठे उसके बारे में सोचने के बदले आप अपने काम में व्यस्त हो जाइए, इसकी दिशा में प्रयास कीजिए। क्योंकि मैं क्यों डरूं कि जिंदगी में क्या होगा, मैं क्यों डरूं कि जिंदगी में क्या होगा, मैं क्यों सोचूं कि अच्छा बुरा क्या होगा, आगे बढ़ता रहूंगा अपनी मंजिल की ओर, मिल गई तो ठीक है वरना तजुर्बा तो होगा। तो इस तजुर्बे के लिए आप सबको शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू पॉल मैम for that beautiful address. As you say, change is feared by all, but it is the essence of life to move ahead. I now invite Ms. Shruti Ranade, Associate Professor in Psychology, Counselor at our College Counseling Cell, Mantrana, and Cultural in Charge of our College, in whose melodious voice we had heard the college prayer, to introduce our first speaker for today, Professor Saroj Sharma. Over to you, Shruti ma'am. Namaskar to one and all who are present with us in today's webinar on NEP 2020.
We are so very fortunate to have two eminent personalities in the field of education. And I'm very glad to introduce today's first speaker, Professor Sarosh Sharma, Chairperson, National Institute for Open Schooling, Noida, India. Madam, welcome. Madam has a very rich educational background, MSc Botany, MA Sociology, MEd, MBA, MPhil, and PhD in Education. Professor Sarosh Sharma, Madam, is associated with different dimensions of education at various levels in contemporary educational system and addressing the quality concerns of the respective streams. Madam has rich and varied academic and administrative experience as head of different institutions offering the graduate and postgraduate degrees in education. She has been the first Dean of University Schools Education, Guru Gobind Singh, Indraprastha University, New Delhi, in the stream of education. Professor Sarosh Sharma is member of many educational associations and actively involved in various projects of UNICEF, UNESCO, NCERT, ICSSR, and other social and cultural forums. Madam is member of various governing bodies, board of studies, and academic councils of many universities in India. She has also been member of various curriculum development and framework formation teams at national and international levels in the field of different strata of school curriculum as well as of teacher education. Madam has significant publications in her credit. She has written a number of books on education and several course books in modules in postgraduate diploma for school leadership and management. Professor Sharma is empaneled as evaluator in different leading national universities and apex educational bodies in India and abroad. Madam has expertise in organizing research workshops and various faculty development and capacity building programs. Madam is interested in curriculum construction at different levels of school and teacher education, innovation in teaching methodologies, gender and environmental education, life skills and value education, and many such important areas. She has keen interest in various community service and SUPW programs and its incorporation and implementation in contemporary education systems. Professor Sarosh Sharma presently is working on the concept of corporate social responsibility and public-private partnership module in the field of education. She is on advisory and editorial boards of many journals of education and also has contributed a number of articles and research papers in national and international journals of repute. She also got the opportunity to be a member of the consultation committee constituted by NCTE for formulation of new education policy 2016 under the umbrella of MHRD. She has also been in the standing committee of NCTE and also chair of the Open Education Resources Development Committee of NCTE. Professor Sarosh Sharma, with her hard work, vision, and academic excellence, with a wish to fulfill a mission of restructuring the current educational scenario for the quality enhancement and assurance in the field of education. We are so very fortunate and glad to have you with us today, ma'am, to talk on inclusion as envisaged in National Education Policy 2020 and role of open and distance mode education. I welcome you, ma'am, over to Professor Sarosh Sharma, ma'am. Thank you. Thank you, Shruti ji. Principal of B.M. Ruhiya College, Dr. Santosh Kaur Kagji, Ajita Gopinath ji, and other conveners, members of management of the both the organization which are organizing this wonderful and enchanting conference, and my greetings to all of you. And in today's scenario, when days are very gloomy, these kind of events bring a little ray of hope that yes, we have to do something and we can achieve something with proper deliberation of thoughts. So when we are discussing here about the inclusion, the first thought came to my mind when Shruti ji asked me ki madam aap is pe kuch boliye, then I thought inclusion of what? Who are left out? Or we have to reorganize the concept of inclusion.
Now, how to reorganize the concept of inclusion? When I see our ancient history and the present, the draft of the policy has also come. It has, the draft has taken shape of policy, 2020 National Education Policy, and it is under the ambit of Millennium 2030 goals of UNESCO. When we see the symbiotic relationship of the policy and the process which are going to be implemented in current scenario, the past of India, our cultural heritage, it is also deep rooted over here. When we were discussing and Madam Kaul was talking about how to bring the common consensus and the socially disadvantaged sector in the ambit of inclusion, then we can see that in our ancient times there is an instance of Ashtavakra. Ashtavakra is called the eminent propounder of theory of inclusion, and he himself was disabled in many ways, but this enchanting spirit, his enchanting spirit was not a hurdle in his way, and he was able to write various books, various granthas, which are still relevant in today's scenario, and it brings a certain kind of motivation where the concept of inclusion comes. Again, when we talk about inclusion, I will come to the different aspect of inclusion, but yes, the tribal part, where when we talk about different socially disadvantaged group which are envisaged in NEP 2020, we have instance of Shabri. She was given proper respect from Lord Ram. So this kind of heritage we are having, where no discrimination was found in ancient times, but yes, after some time it took different shape, and various customs more were hurdle in inclusion, and today is the time when we are talking about inclusion. Again, when we discuss about inclusion of women in education, we also talk that women were not allowed to study, but we have instances of Garbhi, Maitri, Apala, and other learned Vidushis who were able to write Richas of Veda. So जो हमारा culture है, हमारी संस्कृति है, उसमें जो एक परंपरा चली आ रही है, so that kind of tradition is also needed in today's scenario to bring the morale high. I was discussing about inclusion that is envisaged in NEP 2020. I think we have very less time because it took very time. I will elaborate upon salient features of NEP 2020, and after that I have a small PPT. So after 15 minutes, I will just try to conclude in PPT also. It will take 30 minutes now. So NEP kya hai? National Education Policy, jise aap New Education Policy bhi kehte hain. New, when I see Kothari Commission report, that was in 1964, aur uske baad 1986 mein aaya NEP, National Education, New Education Policy in 1986, and this is the next step. तो इसमें नया क्या है? When I see नया क्या है, then diffusion of streams is the best part, जहाँ पे कोई stream नहीं है. Again, it talks about access, equity and quality. Access, equity and quality in education system, access from elementary, now it has come from 3 to 18 years. Earlier, Sarva Shiksha Abhiyan and right to education was under ambit of 6 to 14 years. Now it has come to 3 to 18 years of age. So access starts from the age of 3 up to 18 years of age. Access, and again to higher education. It has, this education policy has also called about, talked about access in higher education also. Equity in both the segments. Chapter 6 of school education, this NEP has been divided into two parts. One is of school education and another is of higher education. Chapter 6 of school education talks about equitable and inclusive education and learning for all. And in higher education, chapter 14 talks about equity and inclusion in higher education. So there are two chapters, and inclusion is talked widely in both the segments, in school education as well as higher education. As I said that in school education, access, equity and quality has been given much elaboration, but
The essence should be India-centric, Bharat-kendrit shiksha, then skill-oriented education, then Atmanirbharta, and also value-based education. When we talk about India-centric education, it doesn't mean that we have to only focus on that particular areas and on that karmakand and all. India-centric education, looking, identifying the grassroots area, identifying the gap areas based on our scenario, based on our challenges, based on our capability, based on our good things. So India-centric education talks about to bring our students morale high. Hum desh se pyar kare, desh ki bhashaon se pyar kare. Aur jab hum inclusion ki baat karte hain, inclusion mein there are several things. I would like to quote various points which NEP talks about regarding inclusion. Mainly this chapter 6, when we see chapter 6, it deliberately talks about socioeconomically disadvantaged group, SEDGs. कुछ चीजें हैं और उसको मानना पड़ेगा कि हमारे समाज में जो बाद की परिस्थितियां आई, जब हम बात करते हैं एंशियंट इंडियन ग्लोरी की, नो डाउट ग्लोरी वॉज देयर एंड वी वेयर द विश्व गुरुज, बट व्हाट हैपेंड इन लेटर पार्ट, क्या हुआ, क्या हम कौन थे, क्या हो गए, आज क्या अब होंगे, अभी आओ बिचारे आज मिलकर ये समस्याएं सभी. मैथिली शरण गुप्त की ये जो रचना है, हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, मुझे लगता है कि बहुत relevant and we have to discuss on this particular point ki kya tha aur kya ho gaye. Wahan pe kya tha aur kya ho gaye mein main baat karna chahungi. Socioeconomically disadvantaged group, SEDGs. Ab isme kya hai SEDGs mein? Common, when we talk about inclusion, as Dr. Paul also said, ki learning disability ke isme jab baat hoti hai, autism ki baat hoti hai mental retardation ki baat hoti hai, to hum sirf special education ko inclusion mein baat karte hain. Special education, there is a big difference between special education and inclusion. Both are inherent. Special education is part of inclusion. Jab hum inclusion ko dekhte hain, to usme hame SEDs ki ko bahut acche से एसिमिलेट करने की बात की गई है. जो हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा सा एक गैप है, सोसाइटल गैप कह सकते हैं इसको, जिसको हम एससी एसटी एंड डिफरेंट कमीशन के रूप में भी जानते हैं. ट्राइबल्स की भी बात करते हैं. विमेन आर आल्सो अंडर दिस एम्बिट. गर्ल चाइल्ड को लेके बहुत सारी स्कीम्स हो रही है. माइग्रेंट की बात होती है कि माइग्रेंट भी इंक्लूजन का भी इंक्लूजन होना चाहिए. देयर इज न्यू एरिया. हम ट्रांसजेंडर्स की बात नहीं करते हैं. सो ट्रांसजेंडर्स आर वेरी मच पार्ट ऑफ दिस एम्बिट. ऑर्फेनेज के जो बच्चे हैं, आप सड़कों में आप देखिए भीख मांगते हुए बच्चे हैं. सो दीज माइग्रेशन की समस्या है, उसके अलावा ह्यूमन ट्रैफिकिंग की समस्या है, जो रेड लाइट एरियाज हैं वहां की जो विमेन हैं, देर आर सर्टेन जोन्स विच नीड टू बी इंक्लूडेड इन कॉमन एरिया, कॉमन एम्बिट, और इंक्लूजन उसकी बात करता है. आई एम हैप्पी दैट NEP 2020 हैज talked about all these areas which were left behind, और जो पिछले education commissions में इनकी बात नहीं की गई थी. तो मैं पढ़ना चाहूंगी इसमें schedule caste, schedule tribe, geographical identities. It talks about geographical identities such as students from villages, small towns, and also disabilities, all the disabilities which are identified. और इसको जैसे हम अभी हम identify करते हैं, हमने act के through इसको किया है. And also socio-economic conditions, low income household, children with vulnerable situation, victim of children, a victim of trafficking, orphans including child beggars. ये सारी चीजें poor of urban areas. And also my view is that all the victims of rape instances, उनको भी इसमें लाना चाहिए. कैसे हम उनको इंक्लूड करें, उनका कोई दोष नहीं है, उसके बावजूद वो विक्टिम किस तरीके से विक्टिमाइज किए जाते हैं, उनको हमें लाना होगा. सो दीज आर दी थिंग्स. श्रुति जी हैज कॉल्ड मी कि आप दोनों ही भाषाओं में बोलिए, तो मुझे लगा कि आई शुड इलैबोरेट इन बोथ द लैंग्वेजेस, सो आई एम जस्ट कीपिंग इट बायलिंगुअल. तो जब हम बात करते हैं कि हम कैसे
इनको इंक्लूड करें तो एनईपी ने इसमें एक पहली बार मुझे लगता है कि कोई पॉलिसी ऐसी आई है विच हैज टॉक्ड इन द वास्ट एरिया किनको इंक्लूड किया जाए. एंड ऑल्सो द पॉइंट चैप्टर 6 में 6.2.1 बात करता है यूडाइस में किस तरीके से उसमें पहले 17.3 था शेड्यूल कास्ट का और बाद में वो कैसे हायर एजुकेशन में ये स्टूडेंट्स ऑफ दिस पर्टिकुलर शेड्यूल दे वर नॉट एबल टू गो टू द हायर एजुकेशन. सो हमें ये भी देखना है कि वो हायर एजुकेशन क्यों नहीं जा रहे हैं, व्हाई देयर इज लर्निंग लॉस. जो उन्होंने पढ़ाई की सर्व शिक्षा अभियान में या राइट टू एजुकेशन में उनको फ्री एजुकेशन दिया गया बट समहाउ दे वर नॉट एबल टू एनरोल इन हायर एजुकेशन. सो इंक्लूजन में एनईपी इसकी भी बात करती है. बात करती है कि लैंग्वेजेस को हम कैसे इंक्लूड करें. साइन लैंग्वेजेस तो डेफ बच्चों के लिए है, NIOS भी बहुत काम कर रहा है. आई एम रिप्रेजेंटिंग नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग और आई विल कम टू लेटर. लेकिन थोड़े से जो पॉइंट्स है मैं आपको बताना चाहूंगी कि लैंग्वेजेस की भी बात की गई है. उसके बाद 6.2.3 ट्राइबल कम्युनिटीज के इंक्लूजन की बात करता है. हाउ टू ब्रिंग देम इन मेन फोरम, उनको हम कैसे एजुकेट करें, उनको हम कौन सी फैसिलिटीज दें. एंड अगेन 6.2.4 टॉक्स अबाउट माइनॉरिटीज, कैसे हम माइनॉरिटीज को भी इंक्लूड करें, जो मकदब है मदरसा है उसमें जो बच्चे हैं और जो नॉट इन दैट वे बट ऑल्सो इन द वे ऑफ इंक्लूजन सो दैट दे शुड नॉट बी लेफ्ट आउट. एंड ऑल्सो 6.2.5 बात करता है चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की, जो हमने बहुत डिटेल में डॉक्टर कॉल ने भी बताया और मैंने भी बात की कि देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ डिसेबिलिटीज. हालांकि हम उसको बहुत एक ग्लोरिफाइंग रोल नाम दे देते हैं, विद डिफरेंटली एबल की बात कर देते हैं. और जब मैं डीन थी तो कुछ कोर्सेज मैं लेकर आई थी अपनी यूनिवर्सिटी में लर्निंग डिसेबिलिटी से रिलेटेड और कुछ हमने कोर्सेज भी शुरू करे थे दिल्ली में. आई बिलोंग टू बेसिकली इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी इज माय पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन एंड व्हेन आई वाज डीन देयर तो हमने कुछ कोर्सेज सोचा था कि उसको फॉर्मुलेट करें. और बहुत दुख की बात है कि बहुत ज्यादा एनकरेज करने के बाद भी इंस्टीट्यूशंस वेर नॉट कमिंग अप कि हम ये कोर्सेज ले. स्पेशल एजुकेटर्स के लिए दिल्ली गवर्नमेंट ने भी बोला कि हर स्कूल में स्पेशल एजुकेटर होने चाहिए. आई केप्ट मोटिवेटिंग दीज कॉलेजेस, हम इनके मैनेजमेंट को भी बहुत हमने मोटिवेट किया कि बहुत जरूरत है अभी इन बच्चों को स्पेशल एजुकेशन की तो आप ऐसे कोर्सेज लीजिए. एंड आई माई हार्ट गोज विद आप सभी ने तारे जमीन पे देखा था. दिस कॉन्सेप्ट वॉज न्यू फॉर मी ऑल्सो कि लर्निंग डिस्लेक्सिया क्या है. मगर MR के लिए तो आए, विजुअली इम्पेयर्ड के लिए तो आए, कोर्सेज के लिए VI के लिए आए, मगर LD के लिए कोई भी आने के लिए तैयार नहीं हुआ. बहुत मोटिवेट करने के बाद आई एम हैप्पी आफ्टर 2-3 इयर्स ऑफ आवर कंसिस्टेंस रिक्वेस्ट टू दीज कॉलेजेस उन्होंने MR लिया, सॉरी LD का कोर्स शुरू हुआ. नाउ वी आर रनिंग सक्सेसफुली LD देयर. मगर जो बात है अभी भी देयर इज अ डायर नीड टू चेंज द माइंडसेट ऑफ सोसाइटी. जो MR है मुझे कहा गया गवर्निंग बॉडी की मीटिंग में कि दिस इज वेरी हार्श लैंग्वेज. जब मैंने पता किया कि नॉमेनक्लेचर चेंज हो सकता है कि नहीं हो सकता तो पता चला कि एक्ट के थ्रू है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में और वहां पे MR ही चल रहा है. तो मे बी हम इसमें अब दिव्यांगजन कहने लगे हैं या हम डिफरेंटली एबल कहने लगे हैं. आप शब्द कुछ भी दे दीजिए मगर जब तक समाज का माइंडसेट नहीं चेंज होगा MR के बच्चे को या जो स्लो लर्नर हैं या ऑटिज्म से प्रेरित जो ऑटिज्म जिनमें है या फिर दूसरे तरीके की डिसेबिलिटीज हैं उनको आमतौर पर जब आप पागल कह दें, MR को समझना बहुत जरूरी है कि हम कैसे इंक्लूड करें. कुछ वर्ष पहले US से मेरे एक मित्र आए थे और उनकी बेटी के बारे में व्हेन आई आस्क्ड की हाउ शी डूइंग देन ही सेड शी इज सफरिंग फ्रॉम डाउन सिंड्रोम एंड ही वाज वेरी हैप्पी एंड ही सेड कि मैडम 75% इंक्लूजन है. आई वाज सरप्राइज्ड द काइंड ऑफ इंक्लूजन, द काइंड ऑफ परसेंटेज इन इंक्लूजन दैट इज देयर एंड व्हाई वी आर लेफ्ट बिहाइंड. सो जब हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी या नेशनल एजुकेशन 2020 की बात करते हैं, we all learned persons are here. हमें कुछ ना कुछ एक common consensus पे पहुंचना पड़ेगा कि inclusion का percentage हम कैसे निकालें. Right now there is no such kind of criteria या इतना हम advanced नहीं है कि inclusion का percentage हम निकालें in certain special education में. So again मैं अपनी बात को यहीं पे रखूंगी क्योंकि समय की कमी है. कुछ बातें जो मैं कहना चाहती हूँ 6.25 में children with special needs की बात
की है, बट दैट इज ऑल्सो वन आस्पेक्ट ऑफ इंक्लूजन. एंड इसमें बहुत सारे आस्पेक्ट हैं, जैसे मैंने आपको कैटेगरीज की बात की थी कि विमेन एजुकेशन है, माइग्रेंट्स है, ऑफन है, ये सारी चीजें हैं. परख की बात भी हुई है कि परख में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक डिफरेंट असेसमेंट पैटर्न को लाने की बात कर रही है कि हम कैसे इन बच्चों को भी स्ट्रेटेजिक वे में हम कैसे इनका असेसमेंट करें. और इसमें 6.8 जो है, चैप्टर 6, अगेन आई विल कोट, आई एम रीडिंग चैप्टर 6 ऑफ NEP 2020, और इसमें 6.8 जो बात करता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज लेंड मी योर इयर्स. बात करता है 6.8, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विल कॉन्स्टिट्यूट अ जेंडर इंक्लूजन फंड. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट, और इसकी बहुत जरूरत थी जो अब तक किसी पॉलिसी में नहीं की गई है. जब तक ये फंड नहीं होगा तब तक जो मैं बात कर रही हूँ कि इंक्लूजन के पैरामीटर्स कैसे हम उनमें पैरिटी लाएं, कैसे हम जब बात करते हैं एक्सेस, इक्विटी एंड क्वालिटी की, तो हाउ टू ब्रिंग क्वालिटी, कैसे हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के डिवाइसेज लाएं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की चीजों को लाएं, कैसे हम रिसर्च करें, हाउ टू ब्रिंग इक्विटी, कैसे हम रिमोट एरियाज में पहुंचे, ट्राइबल एरियाज में पहुंचे, समाज के निचले तबके तक पहुंचे, ग्रास रूट लेवल तक पहुंचे, गरीबों तक पहुंचे. एंड ऑल्सो द न्यू कैटेगरी हैज कम दीज डे, डिजिटल डिवाइड. हम और आप तो बात कर ले रहे हैं विवेक से, जूम से, उनकी बात करिए जिनके पास डिवाइसेस नहीं है. हाउ टू रीच आउट टू दोज स्टूडेंट्स ऑल्सो, एंड दैट टू डिफरेंटली एबल्स. एक अभी गवर्नमेंट ऑफ, क्योंकि मैं काफी चीजों से अभी जुड़ी हुई हूँ और हम MHRD में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो NEP के बाद हो गया है उसमें हम काफी काम भी कर रहे हैं. अभी पिछले साल जब बहुत ज्यादा साइकोलॉजिकल इंपैक्ट हो रहे थे, क्योंकि साइकोलॉजी डिपार्टमेंट भी आपका ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रहा है, तो उस समय काफी इस पे बात हो रही थी. तो एक मनोदर्पण करके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने शुरू किया था कार्यक्रम, उसमें काउंसलर्स किस तरीके से बच्चों को, जो क्योंकि कोविड का जो समय है वो बहुत ज्यादा बच्चों को मानसिक संताप भी दे रहा है, दे आर स्ट्रेस एंड दे आर वेरी मच स्ट्रेस. तो जब नॉर्मल बच्चे इतना ज्यादा स्ट्रेस्ड हैं, तो आप जो बच्चे जो डिफरेंटली एबल्स हैं या जिनको इंक्लूजन की जरूरत है वो तो और भी ज्यादा है, तो उनके लिए मनोदर्पण करके हुआ. तो हम कैसे अपनी बात को काउंसलर से कहें, कैसे उनमें बहुत ज्यादा सोसाइटल टेंडेंसी भी देखी गई, तो इन सारी चीजों को लेके जो थोड़े से प्रयास थे गवर्नमेंट की तरफ से वो मैंने आपको बताया. और दूसरा एक जो इंपॉर्टेंट बात NEP कहता है, ये बात करता है फ्री बोर्डिंग किस एट विचार एट पार टू नवोदय विद्यालय. आप सभी जानते हैं कि रूरल सेक्टर में नवोदय विद्यालय क्वालिटी को मेंटेन करते हैं, और उसके जो बच्चे हैं जो वहां के बहुत शार्प बच्चे हैं, ब्राइट बच्चे, उनको फ्री एजुकेशन नवोदय विद्यालय देता है. तो ऐसे ही NEP में बात की गई है कि हम उन बच्चों को ढूंढें जो सोशली डिसएडवांटेज हैं, जिनको इंक्लूजन की जरूरत है, और उनके उनके लिए हम बोर्डिंग स्कूल बनाए. इसके अलावा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है, ये काफी संख्या में अभी राजस्थान में और गुजरात में बहुत अच्छे से फंक्शनल है, वहां बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और NIUS भी इनको बहुत अच्छे से ट्रेन कर रहा है, स्किल ट्रेनिंग दे रहा है. तो हाउ टू स्ट्रेंथन कस्तूरबा बालिका विद्यालय, दैट इज ऑल्सो देयर, दिस प्रोविजन इज देयर. और उसमें एक और बात जो 6.10 कहता है NEP का, वो कहता है एंश्योरिंग द इंक्लूजन एंड इक्वल पार्टिसिपेशन ऑफ चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटी एट ECCC अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन में. और यहाँ पे देखिए आंगनवाड़ी, बालवाड़ी, इनका भी रोल बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि अब 3 साल की एज से ही एजुकेशन में मेन स्ट्रीमिंग आ रहा है. अर्लियर इट वॉज स्टेट इशू, लोकल बॉडी इशू, अब इसको मेन स्ट्रीम में लाने की बात की जा रही है. और जैसा मैंने बताया कि 6 to 14 ईयर्स जो राइट टू एजुकेशन था, ये अब 3 to 18 ईयर्स ऑफ एज हो रहा है. इसमें जो 6.11 बात करता है स्कूल, स्कूल कॉम्प्लेक्सेस, इनको रिसोर्सेज की बात करता है. और मुझे लगता है इसके पहले पॉलिसीज जितनी भी रही हैं उनमें काफी बातें कही गई हैं इंक्लूजन से रिलेटेड, मगर द वे इट इज इन इलेबोरेट फॉर्म इन दिस पर्टिकुलर NEP, आई थिंक दिस इज वेरी रिमार्केबल थिंग. और इसमें अगेन आई विल टॉक अबाउट परख जो परफॉर्मेंट अप्रेजल की बात करता है कि हम अगले जो फ्यूचर स्टूडेंट्स हैं उनको हम किस तरीके से उनमें क्रिटिकल थिंकिंग लाएं. तो इसके लिए परख में भी इन बच्चों के लिए इंक्लूजन के लिए एक स्पेशल प्रोविजन होगा. वी ऑल आर वर्किंग और हमने काफी कुछ काम कर भी लिया है, CBSE और NIUS और सभी ऑटोनोमस बॉडीज ने मिलकर, और ये जल्द ही देश के
के सामने लाया भी जाएगा, तो आप सभी लोग इससे परिचित हो जाएंगे कि क्या है ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स ऑफ स्कूल की बात की गई है. नाउ आई विल डिस्कस अबाउट चैप्टर 14. अभी तक जो हम बात कर रहे थे दैट वाज फॉर स्कूल एजुकेशन. एट द स्कूल लेवल हम कैसे इंक्लूजन लाएं इन डिफरेंट सेगमेंट्स और कैसे एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप हो. एक अ वेरी रिमार्केबल थिंग विच दिस एजुकेशन पॉलिसी टॉक्स अबाउट इंक्लूजन. इंक्लूजन इसमें हायर एजुकेशन का भी विषय बनाया गया है जो अब तक बहुत इलेबरेट फॉर्म में नहीं था. थोड़ा सा मैं आपको कुछ पॉइंट्स पढ़ना चाहूंगी, आपको बताना चाहूंगी, उसके बाद में पावर पॉइंट पे थोड़ा सा ऑनलाइन एजुकेशन में व्हाट इज आवर रोल, एनआईओएस को क्या मैंडेट मिला है एनईपी में. आई विल डिस्कस इट इन ब्रीफ बिकॉज अदर स्पीकर इज ऑल्सो हियर, सो आई we should be better time manager also. So chapter 14.4.1 of NEP 2020 बहुत अच्छे से बात करता है कि higher education में किस तरीके से inclusion को लाया जाए. Inclusion को एक topic हम मान लेते हैं कि school में ही जरूरत है, but in higher education this is very much needed, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि there is a remarkable degradation graph में बहुत तेजी से declination हुआ है from school education to higher education in access, equity and quality in all the terms. Access जो है वो school education में रहता, हायर एजुकेशन में डिसएडवांटेज ग्रुप के बच्चे या तो नहीं जाते हैं, डिस्करेज हो जाते हैं, उनमें बहुत सारे फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स होते हैं, सोसाइटल एस्पेक्ट्स होते हैं, इकोनॉमिक और सोशल जो दोनों चीजें होती हैं, इसलिए देयर इज अ क्लियर डिमार्केशन ऑफ डिक्लाइन इन द ग्राफ. तो इस पे एक दिस इज अ मैटर ऑफ कंसर्न और इस पे ये एनईपी 2020 बात करता है. ये कहता है चैप्टर 14.4 में earmarks suitable government funds to the students of SEDs at higher education. Set clear targets for higher GER for SE, gross enrollment rate, GER for SEDs, socially economically disadvantaged groups. And then enhance gender balance in admissions in higher education. Yes, gender balance की बात जरूर है क्योंकि girls बहुत ज्यादा higher secondary और secondary के बाद higher education में नहीं जाती हैं. Though they perform very good इन स्कूल एग्जामिनेशन, मगर उनकी घर की परिस्थितियां ऐसी होती हैं, गरीबी होती है या फिर सोसाइटल नॉर्म्स होते हैं, बहुत जल्दी शादी कर दी जाती है. दिल्ली में एक बहुत अच्छी स्कीम है, लाडली स्कीम, टू एनकरेज गर्ल्स कि उनकी माताओं का जो प्रसव है दे आर बॉर्न इन हॉस्पिटल्स और वहां पे उनको जो गर्ल चाइल्ड है उनको कुछ सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी अराउंड, बहुत पहले 1 लाख था, बाद में वो बढ़ गया है, जब वो 18 इयर्स की हो जाती है तो उनके पेरेंट्स को मिलेगा. तो लड़कियों को पढ़ाना बोझ ना लगे इसके लिए कुछ स्कीम्स हैं. शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स जो बच्चे हैं उनके लिए स्कीम्स हैं. अगेन मैं यहाँ पे आई वुड लाइक टू रीइटरेट एंड आई वुड लाइक टू स्ट्रेस अपॉन कि ट्रांसजेंडर्स के लिए बहुत कुछ काम करने की जरूरत है. ट्रांसजेंडर्स के दो हाथ होते हैं, हम उन हाथों का प्रयोग करें, वो सिर्फ ताली ना बजाएं, उनको समाज में हम एक डिग्निटी दें, उनको हम आगे बढ़ने के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट दें, उनको आइडेंटिफाई करें, वो आत्मवंचना और आत्महीनता की भावना में ना रहें, उनमें ये ना हो कि हम सिर्फ सड़क पे ताली बजा सकते हैं. आप उनको डिग्निटी दीजिए, उनको काम दीजिए और समाज में वो अपनी इज्जत को प्राप्त करें. तो जब व्हेन वी टॉक अबाउट जेंडर इक्विटी तो ट्रांसजेंडर इसमें आए. बहुत कुछ बात होती है अदर ग्रुप्स के बारे में भी, तो उनको लाए जाने की जरूरत है. जो इसका डी पार्ट है वो कहता है एनहांस एक्सेस बाय एस्टैब्लिशिंग मोर हाई क्वालिटी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस. उसके बाद डी पॉइंट है 14 का, कहता है डेवलप एंड सपोर्ट हाई क्वालिटी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन टू टीच इन लोकल इंडियन लैंग्वेजेस और बाइलिंगुअली. भारतीय भाषाओं की बात पहली बार किसी राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इतना जोर देके बात की गई है. कोठारी कमीशन में भी बात हुई थी त्रिभाषा फॉर्मूले की, मगर जो सो कॉल्ड पब्लिक स्कूल है, दो दिस पब्लिक स्कूल कॉन्सेप्ट इज ओनली फाउंड इन इंडिया, जो बाहर है वहां पे पब्लिक स्कूल गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं, हमारे यहाँ प्राइवेट स्कूल्स हैं वो पब्लिक नाम ले लेते हैं, पब्लिक स्कूल का कॉन्सेप्ट अलग है. तो यहाँ पे जो
सो कॉल्ड जो कॉन्वेंट स्कूल हैं या दूसरे हम अपने आप को कहते हैं कि बहुत एरिस्टोक्रेटिक स्कूल्स हैं, उन्होंने फ्रेंच, जर्मन, जापानीज तो दिया, मगर कोठारी कमीशन का कॉन्सेप्ट था कि जो दक्षिण भारतीय बच्चे हैं वो उत्तर की भाषाओं को पढ़ें और जो उत्तर के बच्चे हैं वो दक्षिण की भाषाओं में पढ़ें, तो एक देश में एक पैरिटी आएगी, भाषा को लेकर प्रेम बढ़ेगा। मगर बहुत ईजी वे आउट निकाल दिया इन सो कॉल्ड स्कूल्स ने और उन्होंने विदेशी भाषाएं तो पढ़ाई, हमारे देश के संस्कृत है, पाली है, अरबी है, ये सारी भाषाएं या उर्दू है, इस पे बहुत ज्यादा काम नहीं हुआ। तो इसमें इंक्लूजन में भी बात होती है। एक और चीज मैं यहाँ पे कहना चाहूंगी कि NIOS इज वर्किंग टू ब्रिंग साइन लैंग्वेज एस लैंग्वेज। हम अब तक देखिए न्यूजीलैंड में दो भाषाएं हैं, इंग्लिश है और साइन लैंग्वेज है। NIOS में हम साइन लैंग्वेज पे काफी काम कर रहे हैं। हमारा यहाँ प्रधानमंत्री ई विद्या चैनल, वो एक घंटे का साइन लैंग्वेज में डेफ बच्चों के लिए कार्यक्रम भी करता है। मगर जो मैं कहना चाह रही हूँ कि साइन लैंग्वेज को टू आइडेंटिफाई एज लैंग्वेज वी आर वर्किंग ऑन इट और बहुत जल्दी हम इसको एक लैंग्वेज को के रूप में करिकुलम में, जैसे हिंदी है, इंग्लिश है, तमिल है, कन्नड़ है, बंगला है, वैसे ही साइन लैंग्वेज को एक भाषा के रूप में NIOS मान्यता बहुत जल्दी देगा। उसके बाद है डेवलप एंड सपोर्ट टेक्नोलॉजी टूल्स फॉर बेटर पार्टिसिपेशन एंड लर्निंग आउटकम्स एंड आउटरीच प्रोग्राम्स भी हम करना की बात की गई है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में। सो जो डिस्कशन हो रहा है उसका लब्बोलुवा या जिस्ट मैं कहूंगी बस यही है कि हम कैसे इंक्लूड करें। बहुत ज्यादा प्लानिंग होती है, पॉलिसीज भी हैं, इम्प्लीमेंटेशन में भी हम एक दूसरे से झगड़ते रहते हैं कि पहले नहीं हुआ अब हो रहा है या अब हो रहा है आगे नहीं होगा या किस तरीके से पॉलिसीज तो होती है इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता है। बट एज कॉमन मास, एज कॉमन मैन, आर वी रेडी टू चेंज आवर माइंडसेट? कैसे हम समाज के पिछड़े तबकों को मेन फोरम में लाएं और न सिर्फ शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, क्या जो गरीब दूसरे रूरल सेक्टर के बच्चे हैं या दूसरे अर्बन सेक्टर के गरीब बच्चे हैं, जो इकोनॉमिकली वीकर बच्चे हैं, छोड़ दीजिए जाति पाति की बात, क्या उनको भी हम मेन फोरम में लाने के लिए तैयार हैं? क्या गर्ल्स के लिए, माइग्रेंट्स के लिए हम उनको लाने के लिए तैयार हैं? क्या हम माइंडसेट चेंज करने के लिए तैयार हैं? जेंडर बायसनेस को खत्म करने के लिए तैयार हैं? जो विमेन को के एजुकेशन की बात होती है कि उनको तो दूसरे घर में जाना है, इतना पढ़ा, ठीक है हम सब पढ़े लिखे हैं और एक बहुत माइंडसेट चेंज हुआ है, मगर अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में, पिछड़े क्षेत्रों में, सुदूर क्षेत्रों में लड़कियों का एजुकेशन एक टैबू है, ट्रांसजेंडर का एजुकेशन एक टैबू है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसको, जैसे मैंने बोला, रेप विक्टिम है, ऑर्फन्स हैं, इन सभी को हम कैसे लाएं एजुकेशन में, तभी इंक्लूजन की बात सिद्ध होगी। नाउ आई रिक्वेस्ट आप प्लीज पावर पॉइंट लगा दें, जो 5-6 स्लाइड है, मैं ऑनलाइन एजुकेशन में व्हाट वी आर डूइंग एंड हाउ ऑनलाइन एजुकेशन कैन बी अ बून इन डिसेमिनेशन ऑफ एजुकेशन और इंक्लूजन को कैसे वो रेंडर करेगा, कैसे कैटर करेगा, आई वांट टू डिस्कस ऑन दैट ओनली। इसमें देर आर सर्टेन स्लाइड्स आई वुड लाइक टू, काफी चीजें मैंने बोल दी हैं और इसमें मैं थोड़ा सा ब्रीफ में आपको बताना चाहूंगी कि हाउ एन कॉन्सेप्ट ऑफ इंक्लूजन इज डेवलपिंग, NEP हाउ टॉक्स, NEP पे खैर काफी कुछ मैंने डिस्कस कर लिया है, ऑनलाइन एजुकेशन पे मैं काफी डिस्कस करूंगी। और जैसा इसमें है, एजुकेशन इज की फॉर डेवलपिंग एन इक्विटेबल सोसाइटी एंड प्रमोटिंग नेशनल डेवलपमेंट। किसी भी देश का डेवलपमेंट जो होता है शिक्षा से ही जरूरी है। शिक्षा कहते हैं एक हथियार है जो समाज में बदलाव ला सकता है, तो एक इस हथियार को जो कलम है, हम सभी को कलम का सिपाही बनना है और उसमें कलम का सिपाही ही समाज में बदलाव ला सकता है। देन वेरियस कन्वेंशंस जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, सच एज कन्वेंशन ऑन द राइट ऑफ चाइल्ड 1989, इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज्ड डिक्लेरेशंस इंक्लूडिंग द वर्ल्ड डिक्लेरेशन ऑन एजुकेशन फॉर ऑल 1990, ये थोड़ा सा हिस्ट्री है। द यूनेस्को's डिक्लेरेशन एंड फ्रेमवर्क फॉर एक्शन फॉर सेलामैंका 1994 में हुआ। ये सारे पड़ाव दर पड़ाव हैं, कैसे फेज बाय फेज इंक्लूशन का कॉन्सेप्ट अभी स्ट्रेंथन हुआ है। डेकर फ्रेमवर्क फॉर एक्शन 2000 हाइलाइटेड द अचीवमेंट ऑफ एजुकेशन फॉर ऑल विद एन एम्फेसिस ऑन एडुकेटिंग हार्ड टू रीच चिल्ड्रन सच एज गर्ल्स एंड डिसेबल्ड। ये सारे नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, ये सारे जो है इंटरनेशनल एफर्ट है,
इंटरनेशनल एज वेल एज नेशनल एफर्ट चलते रहे। मैं यहाँ पे फिर डेलर कमीशन को कोट करना चाहूंगी। यूनेस्को ने एक डेलर कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया था, हमारे यहाँ से महाराजा कर्ण सिंह भी इंडिया से गए थे, वहां पे ये बताया गया था कि व्हाट काइंड ऑफ लर्निंग शुड बी। तो ग्लोबली उन्होंने फोर पिलर्स ऑफ एजुकेशन की बात की, लर्निंग टू नो, लर्निंग टू डू, लर्निंग टू बी एंड लर्निंग टू लिव टूगेदर। मुझे लगता है दीज फोर पिलर्स ऑफ एजुकेशन आर द बेसिस ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स ऑफ यूनेस्को 2020। और क्योंकि 2020 तक हमारे पास ये यूनेस्को के डिफरेंट कंट्रीज में ये नहीं हो पाया था कि ये महसूस किया गया कि हम शायद इन गोल्स को नहीं अचीव कर पाएंगे, तो ये मिलेनियम 2030 गोल के रूप में आज है। और इसका जो चैप्टर 4 है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का, वो एजुकेशन की बात करता है। तो दिस वॉज बैकग्राउंड अंडर गोल 4 ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। ऑल द कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया आर मैंडेटेड टू अचीव द गोल ऑफ एलिमिनेट जेंडर डिस्पैरिटीज। जेंडर पे इसमें देखिए इन्होंने जो बात की है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में, जो लर्निंग टू डू, लर्निंग टू बी एंड लर्निंग टू लिव टुगेदर की मैं बात कर रही हूँ, उन्होंने उसमें वैल्यू एजुकेशन की बात की, गर्ल एजुकेशन जिसे जेंडर एजुकेशन कहते हैं, एनवायरमेंटल एजुकेशन की बात करते हैं। अगेन आई विल टेक इट टू आर हमारी जो परंपरा है उसमें सर्वे भवंतु सुखिना सर्वे संतु निरामया की बात होती है, पृथ्वी को पूजने की बात है, पहाड़ नदी मजाक की बात नहीं। आज देखिए गंगा में पॉल्यूशन हो रहा है, या हमने इतना ज्यादा प्रकृति के साथ खिलवाड़ किया है, हमारे यहाँ पीपल तुलसी पूज्य है, क्यों? पीपल सबसे ज्यादा ऑक्सीजन देता है। तो जो एनवायरमेंटल एजुकेशन है या जेंडर एजुकेशन है, ये हमारे यहाँ शुरू से वेदों से ही रहा है। और आज जो यूनेस्को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कहता है और जेंडर पैरिटी की बात करता है, हमारे इंस्टेंस है कि जब रावण जब राम जी ने यज्ञ किया था तो रावण सीता जी को लेकर आया था, यहाँ पे नारी का महत्व है। कोई वैदिक कर्म जो संस्कार है, जो अभी तक हमारे यहाँ के संस्कार है, नारी के बिना पूरे नहीं होते हैं। तो एक समय था जहां पे हमारे यहाँ विदुषियों थी, आज विमेन के इंक्लूजन की बात कर रही, तो जेंडर की बात, इंक्लूजन की बात यूनेस्को कहता है। उसके बाद एजुकेशन पॉलिसीज की मैंने बात की, एनईपी 2020 अभी जो कह रहा है, तो इंक्लूजन is taking up shape day by day and I'm happy कि एक ऐसा समय आएगा जो inclusion का concept खत्म हो जाएगा और हम बात करेंगे कि हमने अपने goals को achieve कर लिया। अगेन कॉन्सेप्ट ऑफ इंक्लूजन इसमें बात करता है, इट इन्वॉल्व्स द रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ द होल सिस्टम विद द एम ऑफ गारंटीइंग द वाइड रेंज ऑफ अपॉर्चुनिटीज। जो हम बात कर रहे थे एक्सेस इक्विटी एंड क्वालिटी जो एनईपी 2020 कहता है, दिस इंक्लूड्स प्रोग्राम्स पेडागॉजी एंड रिक्रिएशनल अपॉर्चुनिटीज। हाउ टू क्रिएट अपॉर्चुनिटीज, जो जेंडर से रिलेटेड बातें हैं, जो डिसएडवांटेज ग्रुप के हैं उनको हमें अपॉर्चुनिटीज उनके लिए क्रिएट करनी होगी। और जब तक हम क्रिएट नहीं करेंगे, उनको फैसिलिटेट नहीं करेंगे, तब तक हम सिर्फ कॉन्फ्रेंसेस में बड़ी बड़ी बातें करते रहेंगे। तो हमें ग्रास रूट तक पहुंचना है। एंड देन इंक्लूसिव एजुकेशन रिक्वायर्स अ सिस्टम वेयर चिल्ड्रन ऑफ डाइवर्स बैकग्राउंड्स आर एबल टू एक्सेस ऑल अवेलेबल अपॉर्चुनिटीज। और इसमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर की भी बात की गई है, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की बात की गई है, एससी एसटी ओबीसी जो अभी तक हमने मैंने काफी डिस्कस किया है, एंड गर्ल्स हैव equitable access to education. Next slide. अगेन इंक्लूजन एंड एनईपी मैंने काफी कुछ आप लोगों को बताया कि दो चैप्टर्स हैं, चैप्टर 6 स्कूल एजुकेशन में है, चैप्टर 14 हायर एजुकेशन में। इसके जो सेलेंट फीचर्स हैं उसमें 2020 में इट स्ट्रॉन्गली एडवोकेट्स फॉर अचीविंग एन इंक्लूसिव एंड इक्विटेबल सोसाइटी वेयर एवरी सिटीजन हैज द अपॉर्चुनिटी टू ड्रीम थ्राइव एंड कंट्रीब्यूट टू द नेशन। नेशन बिल्डिंग की जो बात है, इंडिया सेंट्रिक एजुकेशन में फिर बोलूंगी कि हमारी परिस्थितियों को पहचान कर उस तरीके की एजुकेशन, उस तरीके का इंक्लूजन लाना है। Then NEP 2020 also states that bridging the gap between social categories in terms of access, participation and learning outcomes in school education will remain one of the main objectives of all development programs in education sector. Learning outcome की बात inclusion में भी की गई है, बातें बहुत हैं मगर outcome क्या रहा, what they have learned, और अगर उन्होंने learn किया है तो क्या उनके जीवन के लिए वो सही है, उनके लिए जीवनोपयोगी हुआ। जो हम बात करते हैं लाइफ स्किल्स, तो यहाँ पे लाइवलीहुड स्किल्स की भी बात इस पॉलिसी ने की है कि हाउ टू मेक देम एबल टू ब्रिंग देयर लाइवलीहुड
अचीव देयर लाइवलीहुड और वो जीवन को अच्छे से बिताएं और उसके बाद फुल इक्विटी एंड इंक्लूजन एज द कॉर्नस्टोन्स ऑफ द एजुकेशनल डिसीजन टू एंश्योर दैट ऑल स्टूडेंट्स आर एबल टू थ्राइव इन द एजुकेशन सिस्टम. यहाँ पे बात इम्प्लीमेंटेशन को है, हाउ टू इम्प्लीमेंट द थिंग्स इन प्रॉपर वे, सिस्टमेटिक वे एंड इन अ टाइम बाउंड वे. एनएपी जो है वो एक दिन की बात नहीं करता है कि आज पॉलिसी आ गया और कल पूरा हो जाएगा. इसमें जो हम लोग काम कर रहे हैं एज ऑटोनोमस body under Ministry of Education, हम phase wise planning कर रहे हैं. काफी कुछ काम हो गया है और जल्दी ही देश के सामने आएगा. आज ही एक meeting है NCERT और NIOS के बीच में और languages के एक उसमें हम बात कर रहे हैं sign language को कैसे standardize करें. So there is a meeting running this time of standardization of sign language और ये बहुत जल्दी ही देश के सामने आएगा. Next slide please. इंक्लूसिव एजुकेशन एंड ODL, अगेन मैं बात करूंगी ODL से बिकॉज आई एम रिप्रेजेंटिंग हियर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्किल. ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग में इंक्लूजन किस तरीके से होगा और हम कैसे एबल होंगे, हाउ वी विल बी द कैटलिक फोर्स इन इंक्लूसिव एजुकेशन व्हाइल द लैक ऑफ adequate mechanism in mainstream schools and lack of special schools in various parts of the country have been the main problem of low enrollment and dropouts with regard to with the schooling of students of SEDs and disabled children. Open schooling has become one of the main alternatives of these categories of children. दिस इज द फोरम. मैं यहाँ पे आप लोगों से कहना चाहूंगी कि एक NIOS और CBSE दो नेशनल बोर्ड्स हैं और पिछले पैंडेमिक के पीरियड में एक रिमार्केबल लाखों की संख्या में हम स्टूडेंट्स ना सिर्फ NIOS के बल्कि दूसरे स्टेट बोर्ड्स और CBSE बोर्ड के बच्चे जो मेन स्ट्रीम, क्योंकि वो स्कूल नहीं जा पाए थे और उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था, जो हमारा प्रधानमंत्री ई विद्या चैनल है, हम जो 12th और 10th के बच्चों के लिए एजुकेशन प्रोग्राम रन करते हैं, हमारा अपना स्टूडियो है, हमारा अपना रेडियो स्टेशन है, कम्युनिटी रेडियो है, मोबाइल ऐप भी है. अभी शिक्षा मंत्री जी हमारे यहाँ आए थे और उन्होंने मोबाइल ऐप लॉन्च किया था. तो इन द पेंडेमिक पीरियड दीज रिसोर्सेज वेर वेरी हेल्पफुल टू द स्टूडेंट्स, नॉट ओनली टू NIOS. NIOS इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ओपन स्कूलिंग सिस्टम, सबसे ज्यादा दुनिया में हमसे एनरोल्ड बच्चे हैं ओपन स्कूलिंग में. तो जो मैं बात कह रही थी कि हमारे जो चैनल है उसमें जो इंक्लूसिव एजुकेशन का जो कंटेंट है वो भी दिया जाता है और बच्चों के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक हुआ. और इसमें जो रिमोट एरियाज हैं, ट्राइबल एरियाज हैं, गांव के बच्चे हैं, वो सभी के पास जो मैं बात कर रही थी डिजिटल डिवाइड के, सबके पास लैपटॉप नहीं है, मोबाइल नहीं है, वहां पे हमारे टेलीविजन चैनल, हमारे रेडियो स्टेशन से जो हमने पढ़ाया है, जो मोबाइल ऐप, घर में मोबाइल होता ही है पेरेंट के पास, तो एक घंटे के लिए वो उसको दो घंटे के लिए पढ़ सकते हैं. तो ये बहुत यूजफुल रहा बच्चों के लिए. तो इंक्लूजन में ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग का पिछले एक डेढ़ साल का जो पेंडेमिक पीरियड रहा, ओपन एजुकेशन वॉज बून टू द स्टूडेंट्स, नॉट ओनली टू द ओपन एंड ओपन डिस्टेंस लर्निंग स्टूडेंट, टू द अदर कन्वेंशनल मोड स्टूडेंट्स ऑल्सो. एंड इंटरवीनिंग विद द ODL पेडागॉजी एंड इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ऑफर्स द वाइडेस्ट चॉइस ऑफ क्वालिटी एंड एक्सेसिबल एजुकेशन. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. मैं फिर यहाँ पे बताना चाहूंगी रोल ऑफ ODL स्टेटेड इन एनी 2020. NIOS को बहुत बड़ा रोल दिया गया है स्कूल एजुकेशन में कि हम कैसे डिसेबल बच्चे साथ साथ इंक्लूसिव एजुकेशन के फील्ड में व्हाट रोल NIOS कैन प्ले. तो उसमें ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग में हमें बोला गया है टू प्रमोट द इंक्लूजन एंड अचीव द गोल ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट. द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 हैज आल्सो रिकमेंडेड द रोल ऑफ ओपन एंड डिस्टेंस मोड ऑफ एजुकेशन एंड डेवलपमेंट ऑफ इंक्लूसिवली डिजाइन लर्निंग मटीरियल फॉर एजुकेशन ऑफ प्रायोरिटाइज ग्रुप इंक्लूडिंग पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो दिव्यांगजन है उनके लिए. और हमारे जो दीक्षा पोर्टल है गवर्नमेंट का, उसमें हमारे बहुत सारे वीडियो हैं जो डिफरेंट सेक्टर सोसाइटी के लोगों के लिए है. दीक्षा पोर्टल पे क्लिक करके बच्चे उन कंटेंट को पढ़ सकते हैं, अवेलेबल है. और ये इंक्लूजन की फीलिंग को भी स्ट्रेंथन करता है, इंक्लूजन के कॉन्सेप्ट को स्ट्रेंथन करता है. और एक घंटे का, जैसे मैंने बताया कि हम रोज एक घंटे का कार्यक्रम करते हैं, एजुकेशनल प्रोग्राम करते हैं फॉर डेफ स्टूडेंट्स एंड इन साइन लैंग्वेज. सो दिस इज अ स्पेशल फीचर
feature of our television channel, जिसमें हम sign language में एक घंटे का करते हैं. The verbatim of NEP 2020 says the scope of NIOS and SIOS. SIOS है State Institute of Open Schooling. जैसे national level पे NIOS है, हर state में State Institute of Open Schooling है. इन दोनों को strengthen करना और inclusive education में they have to play a role. तो इस पे बात हुई है. Next slide please. इसमें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की जो बात है, इट हैज आल्सो एडवोकेटेड द एम्फेसाइज ऑन रोल ऑफ फील्ड ऑफ ओपन स्कूलिंग, पर्टिकुलरली ऑफ एनआईओएस. एनईपी 2020 क्या कहता है? उसमें कहता है एनआईओएस विल डेवलप हाई क्वालिटी मॉड्यूल्स टू टीच इंडियन साइन लैंग्वेज. जो मैंने आपसे बताया कि आज भी मीटिंग चल रही है साइन लैंग्वेज को स्टैंडर्डाइज करने पे. एनआईओएस विल पुट अप कंटेंट ऑन द दीक्षा प्लेटफॉर्म, जैसा मैंने आपको बताया. एनआईओएस टू डू पायलट स्टडीज फॉर ऑनलाइन एजुकेशन. वी आर डूइंग ये सारी चीजें बहुत तेजी से हो रही है और जल्दी ही देश के सामने आ जाएगा. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. इसमें है कि इनेबलिंग एजुकेशन ऑफ दिव्यांगजन, जो एक पार्ट है इंक्लूजन का. अगेन में जो यहाँ पे जो लोग हैं काफी प्रबुद्ध लोग हैं, जो थोड़ा सा कहीं कहीं कंफ्यूजन हो जाता है. इंक्लूसिव एजुकेशन को हम सिर्फ स्पेशल एजुकेशन कहते हैं. स्पेशल एजुकेशन इज पार्ट ऑफ इंक्लूजन. उसमें दिव्यांगजनों के लिए कहा गया है टॉकिंग बुक्स. आई एम हैप्पी टू इन्फॉर्म द फोरम दैट 20 टॉकिंग बुक्स आर देयर ऑन एनआईओएस वेबसाइट. आप देख सकते हैं जो बच्चे देख नहीं सकते हैं, विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों के लिए टॉकिंग बुक्स हमारे वेबसाइट पे हैं. और हमारा प्रयास है कि एक दो महीने में हम 100 टॉकिंग बुक्स अपने वेबसाइट पे कर देंगे. और इंडियन साइन लैंग्वेज की हमारे पास डिक्शनरी भी है, जो डेफ बच्चे हैं उनके लिए 2000 शब्द की डिक्शनरी है. साइन लैंग्वेज कंटेन्स 7 सब्जेक्ट एट सेकेंडरी लेवल एंड 4 सब्जेक्ट एट सीनियर सेकेंडरी लैंग्वेज. डेफ बच्चों के लिए इन भाषाओं में हमने काम किया है. और इंडियन साइन लैंग्वेज टू बी इंट्रोड्यूस्ड एज ए लैंग्वेज, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. एजुकेशन ऑफ अदर प्रायोरिटाइज ग्रुप्स को मैं थोड़ा सा बता के अपनी वाणी को विराम दूंगी, क्योंकि दूसरी स्पीकर भी लर्नेड स्पीकर हैं, उनको भी हमें सुनना है. गर्ल्स की ड्रॉपआउट रेट को एड्रेस करना भी इंक्लूशन में बहुत जरूरी है. उसमें एक तेजस्विनी प्रोजेक्ट के बारे में मैं कहना चाहूंगी. गवर्नमेंट ऑफ झारखंड से वी हैव साइंड MOU और उसमें हम 50,000 जो गर्ल्स हैं, वर्ल्ड बैंक का ये प्रोजेक्ट है, हम उनको स्किल ट्रेनिंग दे रहे हैं थ्रू ऑनलाइन मोड. सो दिस इज वेरी चैलेंजिंग एंड वेरी इम्पॉर्टेंट एंड सिग्निफिकेंट प्रोजेक्ट, और गवर्नमेंट का इसमें बहुत ही, और हम बहुत खुश हैं कि NIOS की तरफ से इतना अच्छा, ट्राइबल गर्ल्स इतने अच्छे से लाभान्वित हो रही है. देन UN विमेन है, हम विमेन को सेकेंड चांस दे रहे हैं जिनकी पढ़ाई छूट गई है. देर आर 3800 बेनिफिशरीज, जो लेडीज हैं वो उनकी पढ़ाई छूट जाती है किन्हीं कारणों से, वो फिर से दे कैन कम इन टू मेन स्ट्रीम और पढ़ाई कर सकते हैं. UNO की तरफ से ये है एक स्कीम. और उसके बाद एक और चीज मैं आपसे कहना चाहूंगी. NCPSL एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बॉडी है, नेशनल काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ सिंधी लैंग्वेज. उनका भी असेसमेंट प्रोसेस और हम उनको भी देख रहे हैं. एजुकेशन इन मल्टी रीजनल लैंग्वेजेस में भी हम काम कर रहे हैं. नेक्स्ट स्लाइड. फाइनल कमेंट्स में मुझे लगता है आप सबके कमेंट्स ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे कि मैं सिर्फ बोलूं. आप सभी मुझसे प्रश्न भी पूछ सकते हैं, हम इनमें बात भी कर सकते हैं. अवेयरनेस कैंपेन हम कर रहे हैं पूरे देश में. हमारे जो रीजनल सेंटर हैं, कैसे हम एनरोलमेंट रेट बढ़ाएं, कैसे हम मेन फोरम में लाएं जो डिफरेंट समाज के डिसएडवांटेज बच्चे हैं उनको. सो दीज आर दी थिंग्स एज ऑटोनोमस बॉडी अंडर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वी आर वर्किंग वेरी हार्ड. एंड मैं जो इंक्लूजन की बात है, अब इसको मैं खत्म करना चाहूंगी कि इंक्लूसिव एजुकेशन, अगेन आई विल कम, सोसाइटी से समाज में एक सामाजिक विषय ज्यादा है. और जब समाज सुधरेगा तभी इंक्लूजन का कॉन्सेप्ट एजुकेशन में भी आएगा, माइंडसेट चेंज होगा. एजुकेशन को एक टूल के रूप में काम करना है और निराश होने की जरूरत नहीं है. हर अंधेरे के बाद सुबह होती है. हजारों वर्ष के इतिहास में कभी हम विश्वगुरु थे, कभी हम गुलाम भी हुए, लेकिन हम फिर रोशनी निकली. और आज की जो परिस्थितियां हैं, ऑल द बॉडीज ऑफ गवर्नमेंट, ऑल द सेक्टर्स ऑफ सोसाइटी, आप जैसी संस्थाएं भी, हम सब मिलकर
काम कर रहे हैं और निश्चित रूप से वी विल बी एबल टू गिव आंसर ऑफ दिस दीज चैलेंजेस। और मैं अपनी बात को यही खत्म करना चाहूंगी कि मंजिल पास खड़ी है, मंजिल पास खड़ी है, मैं थका भी नहीं, फासले और बढ़ा दो कि जुनून जिंदा है अभी, इस जुनून को जिंदा रखिए, हम जरूर निश्चित रूप से इंक्लूजन के कॉन्सेप्ट को प्राप्त कर पाएंगे। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू फॉर इन्वाइटिंग मी। Thank you, ma'am, very, very much for that very informative session. We, in fact, are blessed to have you today with us. As you said, ma'am, there is a need to change the mindset of the people towards inclusive education and the need to include transgenders, children of laborers, workers, migrants from backward socioeconomic backgrounds. Thank you very much, madam. You are doing really commendable work. There are questions directed to you, madam. I invite Shruti ma'am to please conduct the question answer session for Saroj madam. Shruti ma'am. Ji ma'am. Yeah, thank you so much, Professor Saroj Sharma ma'am. ये इतना उम्दा उद्बोधन था और इतनी सारी बातें आपने इतने कम समय में बता दी कि आप इतने उम्दा लोग हैं, प्रिंसिपल बहुत अच्छी हैं, आप बहुत अच्छी हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद मैम, बहुत-बहुत धन्यवाद जी भी, पूरी टीम आपकी अच्छी है, सो माय कांग्रेचुलेशंस। और आई रिक्वेस्ट यू सिर्फ दो क्वेश्चन पूछिए, एक बजे से जी, जी, है। मैं जानती हूँ मैम, जी मैम, जी मैम, एक क्वेश्चन, मैं सिर्फ तीन ही क्वेश्चन, आपने दो कहा परंतु मोह हो रहा है कि तीन क्वेश्चन जी। तीन क्वेश्चंस मैं आपसे परमिशन, आपके परमिशन से पूछ रही हूं मैम। रजनी बाला गोहिल मैडम पूछ रही हैं कि इज देयर एनी सेपरेट प्रोविजन ऑफ टीचर्स एंड अदर रिलेटेड फैसिलिटीज फॉर स्पेशली चैलेंज्ड स्टूडेंट्स इन एनईपी 2020। और एक और क्वेश्चन है, शरद गंगवार सर पूछ रहे हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शास्त्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने का प्रावधान तो है, परंतु ये शास्त्रीय भाषाएं क्या रोजगार के सृजन में सहायक होंगी, ये पूछा है। और एक और क्वेश्चन जो है मैम, तीनों साथ में मैं कहना चाहती हूँ जी, जी क्रांति मैडम पूछ रही है कि इन न्यू एजुकेशन पॉलिसी रीजनल हिंदी और संस्कृत लैंग्वेज विल बी यूज्ड टू एजुकेट द स्टूडेंट्स, बट अभी कौन सी लैंग्वेज होगी एज अ सेकेंड लैंग्वेज। और एक आपकी इजाजत को लेके पूछ रही हूँ, किसी ने पूछा है कि क्या स्पेशल जो नीड्स होती हैं, स्पेशल नीड्स जो हैं स्कूल्स, तो क्या इनको फुल ग्रांट्स मिलेंगी, तो आप हाँ, एक द क्वेश्चन, द फर्स्ट क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट, जो आपने टीचर्स का कहा, समहाउ इट मिस्ड फ्रॉम माय एलैबोरेशन। इसका जो चैप्टर 4, चैप्टर 6 जो मैंने कहा था, उसमें टीचर्स के स्पेशल प्रोविजन है और स्पेशल एजुकेटर्स की बात की गई है और उनको डिफरेंट मोडालिटीज, मॉड्यूल्स बनाने की बात की गई है कि हम कुछ ऐसे मॉड्यूल्स बनाएंगे फॉर दीज टीचर्स कि वो किस तरीके से हैंडल करें। देखिए व्हाट वी डू, व्हाट वी डू क्लास में, हम इंक्लूजन की भी बात करते हैं, क्लास में इंक्लूजन, बच्चे आ जाते हैं हर कम्युनिटी के, मगर टीचर्स आर नॉट ट्रेन्ड इन दैट वे। कभी कभी होता है स्पेशल नीड के बच्चों को हमने इंक्लूजन के कॉन्सेप्ट में नॉर्मल क्लास में डाल दिया, दूसरे बच्चे हैं वो बहुत मुंह बना रहे हैं कि वो MR वाला बच्चा है या दूसरे डेफ है या है, उनको एक कैसे हम सेंसिटिव बनाए ये बहुत जरूरी है। और टीचर मस्ट नो, आप सभी, साइकोलॉजी डिपार्टमेंट ये ऑर्गेनाइज कर रहा है, आप सभी इसमें काफी काउंसलर्स भी हैं, आप भी हैं श्रुति जी, सो मुझे ऐसा लगता है कि टीचर्स के लिए मॉड्यूल्स बनाना, टीचर को इंक्लूजन की थ्योरी इंप्लीमेंट करने से पहले टीचर्स को इंक्लूजन की चीजें पता होनी चाहिए कि हाउ टू हैंडल these students, और दोनों के बीच में अगेन आई विल से सिम्बियोटिक रिलेशनशिप, नॉर्मल बच्चे को उनकी जरूरतें पता होनी चाहिए और कैसे क्लासरूम में, क्योंकि अल्टीमेटली जब वो नौकरी करता है बच्चा, मान लीजिए डेफ बच्चा है या ब्लाइंड बच्चा है, तो वो समाज में ही जाता है, ऑफिस में जाता है, कहीं भी जाता है, तो उसको नॉर्मल लोगों के साथ ही नौकरी करनी पड़ती है, सेम यही कॉन्सेप्ट है, मगर टीचर्स आर नॉट ट्रेन दीज डेज इन दैट वे। सो NEP में ये बहुत अच्छे से बात की गई है, मॉड्यूल की बात की, टीचर्स को ट्रेन करने की बात की गई है, यहाँ पे स्पेशल एडुकेटर्स की बात नहीं की गई है, अब तक जो कॉन्सेप्ट था स्पेशल एडुकेटर्स, उनको आपने अलग डोमेन में डाल दिया, नॉर्मल टीचर
जो जनरल बीएड की ट्रेनिंग होती है बीएड स्पेशल एजुकेशन के अलावा उनको भी ट्रेन किया जाना चाहिए, सभी को स्पेशल एजुकेशन का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए और थ्योरी ऑफ इंक्लूजन पता होना चाहिए कि कैसे वो कलर को, कास्ट को, क्रीड को लेके क्लास में कमेंट ना करें और इंक्लूजन है। दिस वॉज द आंसर ऑफ फर्स्ट क्वेश्चन। और दूसरी जो प्रश्न था कि शास्त्रीय भाषाओं को कैसे किया जाए, तो देखिए ये इसने जो है प्राकृत है इसकी बात की गई है, अरबी, उर्दू, ये सभी, और इसके अलावा हमारी संस्कृत भाषा है, ये सभी क्लासिकल लैंग्वेजेस कही जाती हैं जो पुरानी थी, और अभी बहुत सारी भाषाएं हैं, पूरी की पूरी पॉलिसी ही लैंग्वेज हैंडीकैप पोर द पॉलिसी। आप जो बोल रहे हैं प्लीज थोड़ा सा उसको अनम्यूट कर ले। सो क्लासिकल लैंग्वेजेस पे पहली बार किसी पॉलिसी ने इतना इलैबोरेशन में बात की है और इस पे काम भी चल रहा है कैसे हम संस्कृत को। देखिए एक बात मैं कहना चाहूंगी, इजराइल ने हिब्रू लैंग्वेज को रिच कर दिया और हिब्रू जो खत्म हो गई थी पूरी तरीके से पूरी दुनिया में, इजराइल ने हिब्रू को भाषा का रूप दे दिया। हमारे यहाँ विलुप्त हो रही है, संस्कृत विलुप्त हो रही है, प्राकृत, पाली, ये सारी जो भाषाएं विलुप्त हो रही, तो उसको एनरिच करने की बात हो रही है और निश्चित रूप से काम इसमें हो रहा है। जैसे मैंने बताया कि अलग अलग भाषाओं की बात है, तो हमने सिंधी लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए एमओयू साइन किया है और ऑनलाइन हम बहुत सारा कंटेंट तैयार कर रहे हैं सिंधी भाषा के लिए, एनपीसीएल से एमओयू साइन हुआ है, तो भाषाओं पे निश्चित रूप से काम हो रहा है। अभी एक और प्रश्न आया था कि सेकेंड लैंग्वेज के रूप में क्या होगा, तो त्रिभाषा फॉर्मूला जो है, अब देखिए देयर इज नो सच काइंड ऑफ बाउंडेशन, जैसे पहले था ना कि आप वोकेशनल और इसके बीच में लाइन खत्म हो जाएगी। एनआईयूएस में तो बहुत पहले से है कि अगर हिस्ट्री का बच्चा है तो वो कारपेंट्री ले सकता है, अगर ज्योग्राफी का बच्चा है तो कुकरी ले सकता है, हैंडलूम टेक्नोलॉजी ले सकता है, ब्यूटिशियन का कोर्स कर सकता है। हमारे यहाँ वोकेशनल और कन्वेंशनल कोर्सेज में डिमार्केशन नहीं है, मगर जो जनरल सीबीएसई के स्कूल है या वहां पे अभी ये कॉन्सेप्ट वोकेशनल वाला और कन्वेंशनल का इंटीग्रेशन नहीं आया है। सेम विल हैपन इन लैंग्वेज, लैंग्वेज में भी देयर इज नो बाउंडेशन, उसमें एक भाषा है। हमें जो पॉलिसी बात करती है वो मातृभाषा में शिक्षण की बात करती है कि बच्चे की जो भाषा है उसमें पढ़े और रीजनल लैंग्वेजेस में भी पढ़े। अगर बच्चे के उसमें मातृभाषा में नहीं है तो टू स्ट्रेंथन द रीजनल लैंग्वेजेस। मैं खुद, मेरा बचपन महाराष्ट्र में पुणे में बीता है और कक्षा 10 तक, बाद में मैं उत्तर प्रदेश आ गई, कक्षा 10 तक मैंने मराठी भाषा पढ़ी है और मैं मराठी बहुत अच्छे से बोल लेती हूँ क्योंकि वहां पे पढ़ा, रीजनल लैंग्वेज हमें पढ़ाया गया तो हमने मराठी पढ़ा। तो यही चीजें मैं कहना चाह रही हूँ कि उत्तर भारत में ये कॉन्सेप्ट नहीं है, हम ज्यादा से ज्यादा यहाँ के जो स्कूल है वो इंग्लिश और हिंदी पढ़ लेते हैं या विदेशी भाषाओं को पढ़ लेते हैं, जो कोठारी कमीशन के आत्मा के अगेंस्ट है। बहुत ज्यादा जरूरत है कि दक्षिण भारतीय भाषाओं को उत्तर में पढ़ाया जाए, उत्तर की भाषाओं, तो जो रीजनल लैंग्वेजेस है उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। ये एक प्रश्न था, इसका उत्तर शायद मैं देने में सफल हुई हूँ कि संस्कृत तो एक लैंग्वेज है, आप संस्कृत भी ले सकते हैं, हिंदी भी ले सकते हैं, रीजनल लैंग्वेज भी ले सकते हैं। जल्दी ही इस पे काम होगा, आप देखिएगा। और एक स्पेशल नीड्स की बात की गई थी फंडिंग की, मैंने उसको बहुत इलेबोरेट फॉर्म में बात किया है कि एक स्पेशल फंडिंग का एक कमिटी बनाई गई है और उसमें न केवल हायर ये स्कूल एजुकेशन, हायर एजुकेशन में भी फंडिंग की बात की गई है। हाउ टू प्रोवाइड रिसोर्सेज, हाउ टू एनरिच द रिसोर्सेज, हाउ टू ब्रिंग क्वालिटी इन एजुकेशन, टीचर्स कैसे हम ले, कैसे वो फैसिलिटीज लाएं और कैसे हम इक्विपमेंट स्पेशल नीड्स के बच्चों को लाएं, कैसे हम स्कॉलरशिप दें गरीब बच्चों को, लड़कियों को कैसे स्कॉलरशिप दें, एससी को कैसे दें, ये सारी चीजें, ये जो प्रॉपर कमिटी है, ये जो फोरम है वो करेगा। सो ये हमारी पॉलिसी, बस इंतजार करिए और जल्दी ही नारल तो नारल मुझे कितने नारल है। सो श्रुति जी आई विल टेक यू लीव, मुझे आज्ञा दीजिए। और डॉक्टर काक, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू एंड योर टीम। बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपका। थैंक यू मैम, थैंक यू मैम। और अदर पार्टिसिपेंट्स टू स्विच देयर ऑडियोस ऑफ व्हेन एक्सपर्ट्स और एनीबॉडी स्पीकिंग। यस मैम, काइंडली स्विच ऑफ योर वीडियो एंड ऑडियो। और मैं प्रोफेसर सरोज शर्मा मैडम आपका बहुत बहुत धन्यवाद
अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि थोड़े समय में आपने इतनी सारी जानकारी, इतनी सारी योजनाएं बता दी, और सबसे बड़ी बात तो आपने ये बता दी कि जुनून जिंदा है अभी। और मैं जानती हूँ कि इस बात को जब आपने कहा तो हमारे सारे टीचर्स, मतलब आपने बहुत सही बात की कि नॉट ओनली स्पेशल एजुकेटर्स पर हम सब टीचर्स को, पेरेंट्स को और पूरे समाज को ये जरूरत है समझने की सारों की जरूरतें हैं और सभी को समाहित करना है, तभी ये समाज आगे बढ़ पाएगा। तो एनईपी 2020 में जो भी ये जो बातें बताई गई हैं हम सभी पूरी करेंगे, और आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रेरणादायी उद्बोधन के लिए मैं हमारे कॉलेज की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से, डॉक्टर कौल मैडम की तरफ से आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ मैम। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू मैम। हम लोग आगे चलेंगे, बहुत ही उम्दा आज का डिस्कशन हो रहा है, आज की मीटिंग हो रही है, और सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण रुचिपूर्ण विषय है आज का। तो मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूंगी हमारे आज के जो एमिनेंट स्पीकर हैं, मैडम हमारे साथ है। मैडम नमस्कार, डॉक्टर हेमलता मैडम, बहुत बहुत स्वागत है मैडम आपका। हमें ये मौका मिला है कि हम दो एमिनेंट स्पीकर्स को आपके सामने, हम सबके सामने रखें और उनके विचार रखें। आई एम इंट्रोड्यूसिंग डॉक्टर हेमलता मैडम। डॉक्टर हेमलता मैडम इज डायरेक्टर एट नेशनल सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्टडीज इन इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी न्यू दिल्ली। During more than two decades of her work in the development of disability sector, she has been involved in training, developing study material, research, guidance and counseling, networking with policymakers and stakeholders at different levels for government and non-government organizations and various ministries in India. Dr. Hemlata Madam has worked in the Rehabilitation Council of India as Senior Program Officer and later on as Project Director. During the period, she was instrumental in setting up Aegiset Studio and network of relaying hubs at RCI Navshikshar Channel. Madam has also worked with Media Lab Asia as Senior Research Scientist. Madam has successfully designed and launched interactive web portal on disability, Punarbhava In. She has conceptualized the idea of putting all assistive and accessible devices for various disabilities at one place so that person with disabilities can get a chance to use them and decide to purchase. This center is established in collaboration with National Trust at Delhi and named as Sambhav. Dr. Hemlata has written a book on technology for inclusion of persons with disabilities. Apart from this, Madam has written several chapters in various edited books also. She has a number of paper publications to her credit. She has presented more than 100 papers and has been invited as a resource person and speaker in various national and international seminars and workshops. She writes for IGNU and other projects also, SSA, that is Sarva Shiksha Abhiyan, and UGC funded projects. Madam has received fellowship from European Union for teaching at Charles University, Prague, Czech Republic in 2015. Today, Madam is going to talk on the topic, role of higher education institutions for inclusion of students with disabilities. Aapka bahut bahut swagat hai. Over to you, Dr. Hemlata Ma'am. Thank you, Ranade Ma'am. And thank you, Principal Ma'am, for inviting me for this program. And welcome, Ma'am. I'm really glad that I have the chance to interact with all of you. And in fact, I would like to thank Professor Sarosh Sharma for making my thing easy, because she has covered many of the aspects. Although I will be speaking only on higher education, but what is there for inclusion, that is that has been covered by her. And I would like to inform you that I have worked in Rehabilitation Council of India till 2007. And during that time, we initiated development of sign language and braille programs for NIOS. In fact, RCI or NIOS ka MOU sign jab humne kiya tha ki braille aur sign language ke hum programs shuru karenge school ke level par, to
ये NCF 2005 जब आया था उसके बाद हमने ये शुरू किया एंड आई वाज पार्ट ऑफ दैट कमिटी फॉर प्रिपेयरिंग द करिकुलम फॉर ब्रेल एंड साइन लैंग्वेज एंड वी इनिशिएटेड दैट थिंग. तो आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है वो देखकर, जब मैं देखती हूँ NIOS में साइन लैंग्वेज के प्रोग्राम्स हैं और ब्रेल से रिलेटेड काम जब हो रहा है, तो वी फील प्राउड दैट जो काम हमने शुरू किया था वो आज इस स्तर तक पहुँच चुका है. और आज के प्रोग्राम में हमारे कई सारे स्पेशल एजुकेटर्स भी जुड़े हुए हैं, जो मुझे लगा कुछ लोगों के कमेंट्स में देख रही थी, आई वॉज देयर ऑल थ्रू द प्रोग्राम. तो आई फेल्ट कि स्पेशल एजुकेशन में, आई रेड अ कमेंट ऑफ अ स्पेशल एजुकेटर कि हम लोगों को कॉन्ट्रैक्ट पे हम लोग काम करते हैं या सैलरी का इशू है, लेकिन शुरू में जब हमने शुरुआत की थी स्पेशल एजुकेशन में, तो उस वक्त इसको एक वेलफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको शुरू किया गया था स्पेशल एजुकेशन का जो भी काम था, और धीरे धीरे करके हम इंक्लूजन की तरफ आए. और इनिशियल डेज में स्पेशल एजुकेशन में लोग भी नहीं आते थे. इवन व्हेन डॉक्टर सरोज शर्मा, प्रोफेसर सरोज शर्मा वाज टॉकिंग कि प्रोग्राम शुरू करने के लिए LD में उन्होंने प्रोग्राम शुरू किया, तो किस तरह से क्या क्या प्रॉब्लम्स आई, तो आई कैन टेल यू कि बिफोर लाइक सिंस 2000, जब मैं 2000 में RCI मैंने ज्वाइन किया, तो उस वक्त हम लोगों ने BEd स्पेशल एजुकेशन प्रोग्राम जब हम शुरू कर रहे थे, हमने काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशंस को लिखा कि ये BEd स्पेशल एजुकेशन डिस्टेंस मोड से शुरू कर रहे हैं, आप चलाना चाहेंगे, तो लोग उसके लिए तैयार नहीं थे. तो हमें आज ये देखने की ज़रूरत है कि स्पेशल एजुकेशन की बात है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की एजुकेशन की जो बात है उसको उतना इम्पोर्टेंस उस वक्त नहीं दिया गया था. और धीरे धीरे करके हमारे फील्ड में जब लोग आगे आ रहे हैं, तो इस वक्त इस फील्ड की अब डिमांड है, हमारी पॉलिसीज में इन चीज़ों की बात की गई है. हालांकि मैं इस बात से बहुत एग्री करती हूँ, आई थिंक ठीक है, आई एम गेटिंग ओके. मैं इस बात से एग्री करती हूँ कि स्पेशल एजुकेशन फील्ड में जो है कई सारी समस्याएं हैं अभी, लेकिन जिस वक्त हमने शुरू किया था और आज के वक्त में हमारी पॉलिसीज में इन चीज़ों को ऐड किया गया है, तो दैट इज़ अ गुड थिंग. जब मैं NEP जिस दिन लॉन्च हुआ, तो आई वॉज अटेंडिंग दैट प्रोग्राम और उससे रिलेटेड काफ़ी सारा डॉक्यूमेंट्स और वो सब चीज़ें जब हम लोग देख रहे थे, तो हमें एक अच्छा लगा कि NEP में जो बात हम कहना चाह रहे थे, जो चीज़ें हमारे स्पेशल बच्चों के लिए बेनिफिशियल है, जो हमारे स्पेशल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो चीज़ें बेनिफिशियल हैं, वो सब चीज़ें NEP में उनकी बात की गई है और NEP में इंक्लूजन के एंगल को देखा गया है. हालांकि एक चीज़ जो हमारे स्पेशल एजुकेशन में जो के साथी हैं, उन लोगों को इस बात में काफ़ी एक एतराज़ भी था कि इंक्लूजन की जो बात की गई है उसमें स्पेशल बच्चों को बाकी कैटेगरीज के साथ ऐड कर दिया गया है, चाहे वो जेंडर की बात हो या कास्ट की बात हो, तो उस तरह की जो चीज़ें हैं उनके साथ हमने स्पेशल बच्चों को ऐड कर दिया है, जबकि स्पेशल बच्चों की लर्निंग नीड्स जो है और बाकी बच्चों की जो लर्निंग नीड्स है उनमें थोड़ा फर्क होता है. लेकिन ये बात आती है कि पॉलिसी हमने एक अम्ब्रेला के रूप में एक पॉलिसी बनाई है, इट इज़ अ वेरी गुड पॉलिसी, और इसका इम्प्लीमेंटेशन जब हम करेंगे, तो उस वक्त हमारे जो भी फील्ड में हमारे लोग काम कर रहे हैं, हमारे स्पेशल एजुकेटर्स हैं या हमारे पॉलिसी लेवल पे जो लोग बैठे हैं, सीनियर लेवल पे जो लोग बैठे हैं, उस वक्त हम सभी लोगों का ये फर्ज है कि हम ये देखें कि उसके इम्प्लीमेंटेशन में जो हमारी नीड्स हैं वो पूरी हो रही हैं या नहीं हो रही हैं. तो ये सारी पर्स्पेक्टिव, ये सारी चीज़ों को देखते हुए हमें काम करने की ज़रूरत है. एक बात मैं और ऐड करना चाहूँगी कि प्रोफेसर सरोज शर्मा अपने उद्बोधन में उन्होंने बात की कि टीचर्स एजुकेशन की बात कही गई है, टीचर्स को इक्विप करने की बात कही गई है, और यहाँ ज़रूरत है इस वक्त कि हमारे जो ऑलरेडी ट्रेंड टीचर्स हैं उनको हम किस तरह से इक्विप करें. उसके लिए RCI में हम लोगों ने एक प्रोग्राम डेवलप किया था, फाउंडेशन कोर्स ऑन एजुकेशन ऑफ चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज, और जब हमने 2001 में इस प्रोग्राम को डेवलप किया, तो उस वक्त हमारा पर्पज ये था कि जो जनरल स्कूल्स में जो टीचर्स होते हैं उनको बाकी सभी नॉलेज है, लेकिन स्पेशल बच्चों के साथ कैसे काम करें वो नॉलेज उनको अगर दे दी जाए, तो ये सोच के इस इंटेंशन के साथ हमने एक 3 महीने का एक प्रोग्राम बनाया था, फाउंडेशन कोर्स, जिसमें स्पेशल बच्चों की नीड्स,
क्योंकि जो हमारे टीचर्स हैं उनको चाइल्ड डेवलपमेंट के बारे में पता है, उनको चाइल्ड पेडागोजी के बारे में पता है, बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे स्कूल में वो उनको मालूम है, लेकिन स्पेशल बच्चों की क्या नीड्स है, उनको किस तरह के इक्विपमेंट्स दिए जा सकते हैं, उनके पास किस तरह की अप्लायंसेस अवेलेबल है, और इन बच्चों की एजुकेशन के वक्त किन किन बातों का ख्याल रखें, पेरेंट्स इन्वॉल्वमेंट जरूरी है, तो ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये फाउंडेशन कोर्स हम लोगों ने तैयार किया था। और इनिशियली जब हमने बनाया था तो ये 45 डेज का एक फाउंडेशन कोर्स था जो कि कंटिन्यूअस प्रोग्राम होता था, और उस वक्त पर्पस ये था कि जो भी जनरल स्कूल के टीचर्स हैं उनको जो समर वेकेशन है या वेकेशन के टाइम में या स्कूल्स जब भी सोचे कि टीचर्स को फ्री कर सकते हैं उस वक्त उनको ये ट्रेनिंग दे दी जाए। लेकिन जैसे हमने ये प्रोग्राम इम्प्लीमेंट किया तो उस वक्त पता चला, हमारे पास इस तरह का फीडबैक आया कि हमारे जो टीचर्स हैं वो इतने लॉन्ग स्ट्रेच के लिए अवेलेबल नहीं हो सकते हैं, और स्कूल के लिए भी दिक्कत होती है और टीचर्स के लिए भी, क्योंकि छुट्टियों के टाइम में उनको भी अपना काम करना है। तो ये सारी इशूज़ को देखते हुए हम लोगों ने फिर इस प्रोग्राम को डिस्टेंस मोड में ऑफर किया, और हमने RCIE में जिस वक्त तक मैं थी उस वक्त तक हम 40,000 टीचर्स को हम फाउंडेशन कोर्स के थ्रू ट्रेन कर चुके थे जो जनरल स्कूल के टीचर्स थे, और जब मैं इग्नू में गई तो वहाँ भी हमने ये कोर्स ऑफर किया, और हमने 30,000 टीचर्स को जो जनरल स्कूल के टीचर्स हैं उनको ऑफर ये प्रोग्राम किया। धीरे धीरे जैसे जैसे बात आई कि ऑनलाइन एजुकेशन भी होनी चाहिए, तो इस प्रोग्राम को एक ऑनलाइन मोड में भी तैयार किया गया था, एंड आई थिंक दैट प्रोग्राम इज अवेलेबल थ्रू RCIE। तो ये बात मैं इस कॉन्टेक्स्ट में कह रही थी कि हमें ज़रूरत है कि हमारे जो टीचर्स हैं हम उनको ट्रेन करें, और दो लेवल पर ट्रेन करने की ज़रूरत है। एक है जो ऑलरेडी हमारे टीचर्स हैं उनको हमें ट्रेन करना है इन सर्विस ट्रेनिंग, इन सर्विस ट्रेनिंग आइदर वी ट्रेन थ्रू ऑनलाइन मोड और वी ट्रेन देम थ्रू डिस्टेंस मोड। तो ये दो मॉडलिटीज में हम इसको कर सकते हैं। दूसरी बात है जो प्री सर्विस, जो हमारे बीएड में जो बच्चे एडमिशन ले रहे हैं या डिप्लोमा लेवल के प्रोग्राम में जो बच्चे एडमिशन ले रहे हैं या सर्टिफिकेट लेवल के जो टीचर्स ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स हैं उनमें जो भी स्टूडेंट्स, जो भी लोग एडमिशन ले रहे हैं जो जनरल एजुकेशन वाला है, उसमें ये जरूरी है कि हम स्पेशल एजुकेशन के कंटेंट, इंक्लूसिव एजुकेशन के कंटेंट डालें, और वो कंटेंट मैंने देखा है बहुत सारे यूनिवर्सिटीज के साथ में जुड़ी रही हूँ कि वो कई जगह पे वो कंटेंट ऑप्शनल होता है, तो ऑप्शनल या इलेक्टिव के बजाय अगर कंपलसरी कोर्स में हम इसको डालते हैं तो तभी इसका फायदा होगा, तभी हम हर टीचर को ये बता पाएंगे कि हाँ स्पेशल बच्चों की नीड किस तरह की होती है। क्योंकि अगर हम पॉलिसीज की बात करें, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सबको राइट टू इक्वालिटी की बात कही गई, सभी बच्चों को एक साथ एजुकेशन देने की बात कही गई, लेकिन वहां समस्या कब आई, बच्चे सभी बच्चे स्कूल में जा सकते हैं, हमारे स्पेशल बच्चे भी स्कूल में जा रहे थे, लेकिन हमारे स्पेशल बच्चों की एजुकेशन जब हो रही थी तो हमारे जो टीचर्स थे क्लास में वो इतने इक्विप नहीं थे। हो सकता है कोई टीचर ज्यादा इक्विप था या किसी टीचर ने ज्यादा प्रयास किया और उस बच्चे के लेवल तक वो पहुंचा, और तब उस बच्चे ने हमारे जो स्पेशल बच्चे हैं उनकी नीड को ध्यान रखा और इस तरह के बच्चे आगे निकले, या बच्चों की फैमिलीज ने मदद की, या बड़े जब वो हो गए उनके जो सिबलिंग्स थे या फ्रेंड्स थे उस तरह की मदद से वो लोग अपनी आगे पढ़ाई कर पाए। लेकिन आज ये ज़रूरत है कि हमारा जो सिस्टम है वो इस बात को समझे, वो ये समझे कि हम बच्चे को कैसे पढ़ाएं, कैसे उसकी नीड्स को ध्यान में रख के हम बच्चे तक पहुँचे। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इन सब चीज़ों को हमें देखने की ज़रूरत है। और आज जो NEP में बात कही गई है, अर्ली इंटरवेंशन की बात की गई है, इससे पहले जो हमारी पॉलिसीज थी हम 6 साल के बाद पढ़ाई की बात करते थे, तो अभी हमें अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन की बात की गई है। और स्पेशल एजुकेशन में अगर हम बात करें तो अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स समझ नहीं पाते कि बच्चे को अभी
स्पेशल नीड्स है बच्चे की, उनको कुछ सिखाने की जरूरत है, टीचर्स नहीं सिखा पाते, तो अर्ली ईयर्स में अगर हमने उनको सिखा दिया तो वो उन बच्चों के आगे लाइफ का जो एजुकेशन है, जो चीज़ें हैं उसके ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है. तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट NEP हैज़ रियलाइज्ड द रोल ऑफ अर्ली चाइल्ड एजुकेशन. सो इस के साथ मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरा PPT चला दिया जाए. तो हायर एजुकेशन सिस्टम की अगर हम बात करें तो इंडिया का जो हायर एजुकेशन सिस्टम है वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट एजुकेशन सिस्टम है. तो इतनी बड़े हमारे इस सिस्टम में अगर हम बात करें कि हमारे जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज हैं, केवल 4.65% पर्सन विद डिसेबिलिटीज वो हायर एजुकेशन में जा पाते हैं. हमारे पास RTE भी आया 2009 में, और एक जो एक्ट हमारे पास है जो डिसेबिलिटीज के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो 2016 में हमारे पास राइट ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज एक्ट आया. इससे पहले के एक्ट्स की मैं बात नहीं करूंगी क्योंकि 1995 में हमारे पास PWD एक्ट था, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज एक्ट था, डिसेबिलिटी से संबंधित नेशनल ट्रस्ट एक्ट है, RCIA एक्ट है, और इन्हीं इन सभी एक्ट्स में इस वक्त इनका रिविजन का प्रोसेस जो है वो चल रहा है. इसके अलावा मेंटल हेल्थ एक्ट था, डिसेबिलिटी से रिलेटेड यही एक्ट हमारे देश में थे. लेकिन जब 2006 में हमारे पास यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन फॉर राइट्स ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज आया, इंडिया वॉज द फर्स्ट कंट्री टू रेटिफाई दैट. सबसे पहले हमने उसको रेटिफाई किया, इसका मतलब था कि हम हमारे देश में जितने भी हमारे कानून हैं, जितने भी हमारे एक्ट हैं या हमारी जो पॉलिसीज हैं, हम उन पॉलिसीज और उन एक्ट्स को अलाइन करेंगे इन लाइन विथ UNCRPD के हिसाब से हम अपने इन एक्ट्स और पॉलिसीज में चेंज किए करेंगे. और उसी का फल ये था कि राइट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक्ट हमारे साथ सामने 2016 में आया, और इसने जो हमारा 95 का एक्ट था उसको रिप्लेस किया. तो अब यही एक्ट है, और इस एक्ट में अगर आप देखेंगे तो ये सोशल मॉडल ऑफ डिसेबिलिटी की बात करता है, और ये यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन फॉर राइट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज की जो बातें हैं, जो उसका जो सार है वो इसके अंदर समाया हुआ है. इसी के हिसाब से इसमें काम किया गया है. तो ये एक इस बैकग्राउंड के साथ अगर हम बात करें, और आज हमारी जो NEP आई है उसमें कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि मैडम ने पहले बताया कि हमारी भारतीय संस्कृति, हमारी परंपराओं, हमारी आज की आवश्यकता को देखते हुए NEP में काफ़ी सारे प्रावधान किए गए हैं. चाहे वो प्री प्राइमरी एजुकेशन की बात हो, प्राइमरी एजुकेशन की बात हो, सेकेंडरी एजुकेशन की बात हो, या हायर एजुकेशन की बात है. नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड. जब NEP का फॉर्मुलेशन हुआ तो बहुत एक पार्टिसिपेटरी प्रोसेस के थ्रू इस NEP को फॉर्मुलेट किया गया. 2.5 लाख पंचायत और अदर स्टेक होल्डर्स जो है उनको कंसल्ट किया गया है इसमें, और 2 लाख सजेशंस लोगों के आए, उन सजेशंस को अलग अलग ग्रुप में किया गया, उसके बेस पे फिर इस पॉलिसी को बनाया गया. और इस पॉलिसी का जो फोकस है दैट इज क्वालिटी एंड एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज है. बेसिकली हम ये चाहते हैं कि और ये जो बात हम कर रहे हैं कि क्वालिटी एंड एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज की बात, एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज हम हमेशा स्पेशल एजुकेशन में जब बात करते हैं या इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं तो हम हमेशा कहते हैं कि हमें अपने बच्चों को एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज देने की जरूरत है. ये जो हमारी पॉलिसी है ये चाहती है कि हमारा जो फ्यूचर की नीड्स है उसके हिसाब से हम अपने बच्चों को तैयार करें. और बहुत इम्पॉर्टेंट एक जो बात है इस पॉलिसी की वो है कि ये रोट लर्निंग के अगेंस्ट है. ये नहीं कहती कि आप रोट लर्निंग करें, बल्कि हमारी लर्निंग जो है वो इंक्वायरी, डिस्कवरी, डिस्कशन और एनालिसिस बेस्ड होनी चाहिए. तो ये हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी बात है, और जो हम एजुकेशनल फ्रेटर्निटी में हमेशा इस मुद्दे पर बात करते हैं कि हमें ये ज़रूरत है कि हम कैसे अपने बच्चों में एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज दें. तो ये इस पॉलिसी में बात कही गई है. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज़. Yes. और इस पॉलिसी में जो 5 पिलर्स ऑफ एजुकेशन की बात की गई है वो है एक्सेसिबिलिटी, इक्विटी, क्वालिटी, अफोर्डेबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी.
और ये पांचों ही चीज अगर हम देखें, ये जो भी हमारे स्पेशल एजुकेशन वाले लोग यहाँ जुड़े हुए हैं वो इस बात से एग्री करेंगे कि ये फाइव पिलर्स ऑफ एजुकेशन जो है ये बहुत ही, दीज आर इंटीग्रल पार्ट ऑफ स्पेशल एजुकेशन एंड इंक्लूसिव एजुकेशन। तो अगर मेरे नजरिए से देखा जाए, जब मैं इस पॉलिसी को पढ़ रही थी या जब मैं इस पॉलिसी से रिलेटेड जब इसको लॉन्च किया जा रहा था, उस वक्त जब मैं लोगों को सुन रही थी, प्रधानमंत्री जी को सुन रही थी, तो उस वक्त मुझे लगा कि ये वो भाषा बोल रहे हैं जो भाषा हम बोलते हैं, या ये चीज तो वो है जो मेरे स्पेशल एजुकेशन में, इंक्लूसिव एजुकेशन में भी हम जिस भाषा को बोलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस, हाँ, NEP को अगर मैं इंक्लूजन के लेंस से देखूं तो मैं यहाँ बात करूंगी इंक्लूजन इन टर्म्स ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज, बिकॉज माय कंसर्न इज दैट, एंड माय कंसर्न इज अबाउट ऑल अदर थिंग्स आल्सो, बट हियर आई वुड फोकस माय प्रेजेंटेशन फॉर द इंक्लूजन ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज ओनली। तो एंटायर पॉलिसीज स्पीकिंग द लैंग्वेज ऑफ स्पेशल एजुकेटर्स, स्पेशल एजुकेटर्स इस बात से एग्री करेंगे, एंड इट वुड बी अ लैंडमार्क टू प्रोवाइड इंक्लूसिव एजुकेशन टू पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज, एंड द एम ऑफ दिस पॉलिसी इज टू प्रोड्यूस एंगेज्ड, प्रोडक्टिव एंड कंट्रीब्यूटिंग सिटीजन्स फॉर बिल्डिंग एन इक्विटेबल, इंक्लूसिव एंड प्लूरल सोसाइटी। जैसा मैंने पहले भी कहा कि पांच जो पिलर हमारी एनईपी के हैं वो हमारे इंक्लूसिव एजुकेशन के भी इंटीग्रल पार्ट है। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज है जो हमारे लिए हुई है, और हम इसे बहुत अच्छे तरीके से रिलेट कर सकते हैं इस पॉलिसी के साथ। नेक्स्ट प्लीज। यस, रोल ऑफ, व्हाट वुड बी द रोल ऑफ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस इन इम्प्लीमेंटिंग ऑफ एनईपी, किस तरह से हम क्या हम करेंगे, बिकॉज द पॉलिसी इज देयर, उसको रूल्स बनेंगे, पॉलिसी को कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे, वो सारी बातें जब आती है तो ये बहुत जरूरी है कि हम इसमें बच्चों को ये बताएंगे हाउ टू थिंक इंस्टेड ऑफ व्हाट टू थिंक, तो हम उनके अंदर इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग को बढ़ावा देंगे। ये हमारा एक रोल है एज ए हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट, एक कॉलेज के रूप में आप लोग यहाँ सब जुड़े हुए हैं, तो आप लोग इसमें आपका बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोल होने वाला है। देन फोस्टर द यूनिक कैपेसिटी ऑफ ईच स्टूडेंट इन एकेडमिक एंड नॉन एकेडमिक स्फीयर। पहली बार किसी पॉलिसी में इस तरह की बातें हुई हैं कि एकेडमिक के साथ साथ नॉन एकेडमिक स्फीयर्स की भी बात हमने की है। मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन की बात इसमें की गई है, ये नहीं है कि मैंने साइंस लिया है तो मैं केवल साइंस के सब्जेक्ट पढ़ूँ, आर्ट्स लिया है तो आर्ट्स के सब्जेक्ट पढ़ूँ, यहाँ मल्टी डिसिप्लिनरी प्रोसेस की बात की गई है, एंड देर कैन बी अ कॉम्बिनेशन ऑफ साइंस, सोशल साइंस, आर्ट, ह्यूमैनिटीज, स्पोर्ट्स। इनफैक्ट आई कम फ्रॉम अ डिस्टेंस एजुकेशन यूनिवर्सिटी, आई वर्क इन इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी, दैट इज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ओपन यूनिवर्सिटी, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा स्टूडेंट हमारे पास है, हम वी आर इन गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड आल्सो। तो इतने सारे स्टूडेंट्स को हम लोग पढ़ाते हैं, इतनी तरह की नीड्स की हम बात करते हैं, तो हमारे पास जो हमारे बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम हमने 2019 में ऑफर किया, जिसमें हमने क्रेडिट बेस्ड सिस्टम की बात की, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम की बात की, जो ये पॉलिसी भी बात कर रही है। तो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो बैचलर प्रोग्राम में एनरोल होते हैं, वो लैंग्वेजेस अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, कोर कोर्सेज में उनके पास बहुत सारे कोर्सेज हैं जिसमें से वो सेलेक्ट कर सकते हैं, वो मैथ्स के साथ एजुकेशन ले सकते हैं, साइकोलॉजी ले सकते हैं, इकोनॉमिक्स ले सकते हैं, या एज इंग्लिश को भी एक सब्जेक्ट के रूप में ले सकते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये सब जो पॉलिसी में बात कही गई है, वी आर इम्प्लीमेंटिंग दैट एंड वी आर सीइंग द रिजल्ट ऑफ दैट, एंड दैट इज वेरी बेनिफिशियल फॉर द स्टूडेंट्स। कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग की बात इसमें कही गई है, और फुल इक्विटी एंड इंक्लूजन की बात कही गई है। तो ये जो चीजें हैं, फुल इक्विटी, इंक्लूजन, इसको इंश्योर करें कि हमारे जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, और किस तरह से करेंगे, क्योंकि बीइंग अ यूनिवर्सिटी वी आर टेकिंग केयर ऑफ मेनी थिंग्स दैट आर देयर, बट जो हमारे कन्वेंशनल मोड के जो कॉलेजेस हैं, बहुत सारे लोग हैं जो इन चीज़ों को कर रहे होंगे, बट वी नीड टू डू दैट। आगे हमें इसको किस तरह से हम करेंगे वो बात करने की हमें ज़रूरत है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस, इस पॉलिसी में एक जो बहुत अच्छी बात जो कही गई है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स, एक
स्टूडेंट ने एडमिशन लिया, अगर उसको किसी कारणवश वो अपनी पढ़ाई को आगे नहीं कर पा रहा है, तो उसने जितनी पढ़ाई की है उसका जो क्रेडिट्स है उसने जो पढ़ा उस वो दैट वुड बी इन अ बैंक, एंड लेटर ऑन व्हेन ही और शी फील्स दैट नाउ शी कैन कंटिन्यू हिज और हर स्टडीज, दैट कैन बी डन. और हमारे पास इग्नू में भी इस तरह का सिस्टम है कि हम जो प्रीवियस नॉलेज है, प्रीवियस जो उन्होंने क्रेडिट्स अचीव किए हैं उसको हम काफ़ी सारे प्रोग्राम्स में हम लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं, एंड बेस्ड ऑन दैट उनको काफ़ी एग्जेम्पशंस दिए जाते हैं. हम लोगों के पास एक स्पेशल एजुकेशन में भी इस तरह का प्रोग्राम था, पोस्ट ग्रेजुएट प्रोफेशनल डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन. तो जैसे कि हम जब बीएड स्पेशल एजुकेशन की पढ़ाई करते हैं तो उसमें जनरल एजुकेशन भी होता है और स्पेशल एजुकेशन भी होता है. तो जो पीजीपीडी जो जिस प्रोग्राम की मैं बात कर रही थी, इस प्रोग्राम को ये प्रोग्राम उन टीचर्स के लिए था जो जनरल एजुकेशन में जिन्होंने पढ़ाई की है उनको केवल स्पेशल एजुकेशन के चार कोर्सेज पढ़ने की जरूरत थी, और इन चार कोर्सेज को करने के बाद उनको पोस्ट ग्रेजुएट प्रोफेशनल डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन दिया जाता था, जिसके बाद दे वुड बी इक्वल टू स्पेशल एजुकेटर. तो इस तरह से उनका जो प्रीवियस नॉलेज था उसके उसको हमने एक्सेप्ट किया और उसको हमने क्रेडिट दिया. तो इसी तरह हमारे और भी कई प्रोग्राम्स हैं जिसमें हम ये देते हैं. इसके साथ अभी हमारे यहाँ न्यू एजुकेशन पॉलिसी में एक और आया कि अगर एक स्टूडेंट एग्जिट ऑप्शन, देयर वुड बी मल्टीपल एग्जिट ऑप्शंस, सो दैट वुड बी आल्सो गुड फॉर आवर स्टूडेंट्स. हमारे स्पेशल बच्चों के साथ कई बार हेल्थ रीजन से या इकोनॉमिक रीजन से या कोई भी रीजन है जिससे बच्चे अपनी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, तो उसको कंटिन्यू करने के लिए भी ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अगर हमने एक साल का प्रोग्राम कर लिया तो हमें एक सर्टिफिकेट या एक डिप्लोमा मिल जाता है. और इग्नू में ये सिस्टम हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है. हमारे यहाँ MBA में जो स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं तो वन ईयर के बाद अगर वो एग्जिट करते हैं तो दे गेट अ डिप्लोमा. और इसी तरह से हमारे एजुकेशन का प्रोग्राम है, MADE प्रोग्राम है, मास्टर ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन, उसमें अगर आप एक साल के बाद एग्जिट करते हैं यू गेट अ PG डिप्लोमा इन डिस्टेंस एजुकेशन. दो साल का प्रोग्राम करते हैं तो यू गेट अ मास्टर इन डिस्टेंस एजुकेशन. सिमिलरली काउंसलिंग इन फैमिली थेरेपी में है, और कई सारे प्रोग्राम्स ऐसे हैं जिसमें हमारे पास मल्टीपल एग्जिट ऑप्शंस है. एंड ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ये चीज़ें जो आज पॉलिसी में एनवेसाज करी गई हैं वो चीज़ें हम ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंट हुई हैं, एंड इट दीज आर वेरी बेनिफिशियल. तो ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है. एंड एक हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का एक रोल जो बनता है इस पॉलिसी के हिसाब से कि इक्विटी और इंक्लूजन स्टूडेंट्स तक दें, जो भी बच्चे वहाँ एनरोल हैं उनके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करें. स्कॉलरशिप्स, या तो इंस्टीट्यूशन बेस्ड स्कॉलरशिप्स हैं या जो भी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप्स हैं उन स्टूडेंट्स तक पहुँचाई जाए. ऑनलाइन एजुकेशन, ओपन एंड डिस्टेंस एजुकेशन की बात की गई है. एक्सेसिबिलिटी ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, स्टूडेंट जो व्हीलचेयर यूज कर रहे हैं या क्रचेस यूज कर रहे हैं उनके लिए एक्सेसिबिलिटी ही होना केवल जरूरी नहीं है, जरूरी ये है कि जो हमारे ब्लाइंड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी एक्सेसिबिलिटी हो, जो डेफ लर्नर्स हैं उनके लिए भी एक्सेसिबिलिटी हो. और कई बार क्या होता है कि बच्चों क्योंकि अब आप लोगों को शायद पता होगा कि 21 तरह की डिसेबिलिटीज हैं, तो उसमें कई ऐसी कंडीशंस होती हैं कि जिसमें उन स्टूडेंट्स की स्पेसिफिक नीड्स होती हैं. तो इंफ्रास्ट्रक्चर में आपके पास आपके जो टॉयलेट्स हैं वो एक्सेसिबल होने चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट आपके पास आएगा एग्जाम देने आएगा या पढ़ने के लिए आएगा तो उस वक्त क्या वो वॉशरूम्स को यूज कर पा रहे हैं, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटीज को यूज कर पा रहे हैं, प्लेग्राउंड वाली जो के आसपास वाला जो एरिया क्या उसको, तो वो सारी चीजें हमें देखने की जरूरत है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को कि हमारे पास जो बच्चा आता है, जो भी स्टूडेंट हमारे पास आता है, हम उसको वो फैसिलिटीज प्रोवाइड कराएं. इसके अलावा एक्सेसिबिलिटी ऑफ लर्निंग मटेरियल, जो भी लर्निंग मटेरियल है वो उन तक कैसे एक्सेसिबल हो रहा है. इस कॉन्टेक्स्ट में मैं अगर अपनी यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो हम लोग
एक सुगम्य पुस्तकालय एक्सेसिबल लाइब्रेरी है जो ब्लाइंड और प्रिंट डिसेबिलिटी वाले लोगों के साथ है, हमने उसकी मेंबरशिप ली हुई है और हमारे इग्नू के जितने भी प्रोग्राम्स हैं सभी प्रोग्राम्स हमारा इग्नू की वेबसाइट पे एक ई ज्ञान कोश है जहां हमारे पूरे मटेरियल की सॉफ्ट कॉपी ई ज्ञान कोश पर अवेलेबल है। तो जो भी ब्लाइंड लोग हैं, प्रिंट डिसेबिलिटी जिनको है, या एनीबडी कैन एक्सेस दैट फ्री ऑफ कॉस्ट, हमारा मटेरियल को वहां से वो ले सकते हैं और अपने हिसाब से उसको यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ मोबाइल ऐप भी हमारे पास है और उस मोबाइल ऐप को अपने हिसाब से एक तो यूज किया जा सकता है। दूसरी जो चीज उस मोबाइल ऐप में हमने अपने स्टूडेंट्स को कहा है कि जिन स्टूडेंट्स के पास अगर वो चाहते हैं कि उनको हार्ड कॉपी की जरूरत नहीं है और वो केवल सॉफ्ट कॉपी के माध्यम से पढ़ाई करना चाहते हैं तो वो मोबाइल ऐप के लिए ऑप्ट कर सकते हैं एंड दे विल गेट 30% फी कंसेशन। तो दैट इज अ गुड थिंग, मतलब आपको थोड़ा कंसेशन भी मिल रहा है, पढ़ाई भी आपके साथ कम हो रही है एंड इस तरह की चीजें जो है की जा सकती हैं। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम एक्सेसिबिलिटी ऑफ लर्निंग मटेरियल प्रोवाइड करें। और नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस, then credit-based courses in the area of community engagement and services would be helpful for students with disabilities, जैसे कि अभी मैडम ने भी बात की, और जो क्योंकि colleges कई जगह पे ये होता है कि universities colleges अपना curriculum बनाते हैं, तो जब भी हमारा curriculum बना रहे हैं तो we need to think about these students and based on their things we need to prepare our curriculum। तो वो बहुत एक important चीज़ है। multiple exit plan जैसा कि policy में कहा गया है, तो college I'm sure कि जब पॉलिसी बन का इम्प्लीमेंटेशन होगा तो कॉलेजेस विल बी डूइंग दैट। एंड सबसे बड़ी बात है कि इस पॉलिसी में जो बात है कि वी नीड टू प्रोवाइड ऑप्टिमल लर्निंग एनवायरनमेंट एंड विद एडिक्वेट स्टूडेंट सपोर्ट, तो वो देने की जरूरत है। एंड आई एम श्योर कि बस आपका कॉलेज ऑब्वियस बात है कि आप इंक्लूसिव एजुकेशन पे आज ये बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली यू आर इंटरेस्टेड इन इंक्लूसिव एजुकेशन एंड मेन स्ट्रीमिंग स्टूडेंट्स विद disabilities in higher education, तो इसीलिए आप ये सब चीजें भी कर रहे हैं। I heard your principal and others also speaking about the needs of students with disabilities, तो ये बहुत important है कि हम अपनी policy level पे इन बातों को रखें और students को जितना भी optimal support हम provide कर सकते हैं वो दें। कई बार ये होता है कि हम डिपेंड करते हैं कि हमारे पास कुछ फंड्स होंगे, कई चीज़ें ऐसी हैं जो जिनके लिए हमें किसी फंड की ज़रूरत नहीं है, कई चीज़ें ऐसी हैं कि जिनमें हमें स्टूडेंट को फंड पैसे की ज़रूरत होगी। तो अगर आपके पास टॉयलेट्स इंडियन टॉयलेट्स अवेलेबल है एंड देर आर स्टूडेंट्स उनके अगर व्हील चेयर अंदर नहीं जा पा रही है तो वी नीड टू थिंक अबाउट कि कैसे हम उसको थोड़ा सा स्पेस को बड़ा करें और कम से कम खर्च में हम किस तरह से उन चीज़ों को बड़ा कर सकते हैं, दैट इज द रोल ऑफ आवर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। तो कम से कम एक पेस ऐसा हो, अगर आपके पास लिफ्ट आप नहीं है कॉलेज में और रैम्प भी नहीं है तो कम से कम हम इतना तो कर सकते हैं कि फर्स्ट फ्लोर पे जो स्टूडेंट विद डिसेबिलिटीज जिन कोर्सेज में है, जिन क्लासेस में है, उनकी हम ग्राउंड फ्लोर पर उनकी क्लासेस लगवाएं। जब उनके एग्जाम्स हो रहे हैं वी नीड टू प्रोवाइड देम सपोर्ट। और एक बहुत बड़ी जो बात है वो ये है कि हमें एक प्रोएक्टिव सपोर्ट देने की जरूरत है। तो प्रोएक्टिव सपोर्ट मीन्स कि हम ये ना कहें कि स्टूडेंट हमारे पास आएगा जब हम देखेंगे, जब हमारे यहाँ स्टूडेंट एनरोल हुए हमारे कॉलेज में, हमें मालूम है इतने बच्चे हैं जिनको डिसेबिलिटी है, तो एज ए कॉलेज वी नीड टू आस्क देम कि आपको किस किस तरह की जरूरत पड़ने वाली है फ्यूचर में, एंड बेस्ड ऑन दैट वी कैन प्रोवाइड दैट काइंड ऑफ सपोर्ट। सो दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस, इक्विटी और इंक्लूजन की अगर हम बात करें कि NEP 20 में जो बात हुई है तो सबसे बड़ी बात कहा गया है उसमें earmark suitable government funds for education of SEDGs, socially disadvantaged groups जो है, जो मैडम ने सरोज शर्मा मैडम ने भी बात करी, socially and economic disadvantaged groups जो है जिसमें disability student disabilities भी आते हैं, तो that should be done। दूसरी बात इसमें गई है enhance gross enrollment ratio for SEDGs, और ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को हम कैसे बढ़ा सकते हैं उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम ये ना कहें कि बस स्टूडेंट्स हमारी क्लास में आ जाए,
स्टूडेंट के क्लास में आने से फर्क नहीं पड़ेगा जब तक कि हम उनको नेसेसरी सपोर्ट प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। अगर हम एक अच्छा लर्निंग एनवायरनमेंट उनको दे रहे हैं, जो सपोर्ट उनको हमारी क्लास में देने की जरूरत है, अगर हमने वो सपोर्ट उनको प्रोवाइड करी, लाइब्रेरी रिलेटेड सपोर्ट है, और कई बार ये होता है कि बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल है, तो पूल ऑफ रिसोर्सेज जो अवेलेबल है, इफ वी टेल दैट कि हाँ बच्चों को हम वो सारा इकट्ठा करके अगर हम उनको दे देते हैं, उनके लिए वो सपोर्ट प्रोवाइड कर देते हैं, तो वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज हो जाती है। तो हमें ये ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को एनहांस करने के लिए इट शुड बी देट वी मेक श्योर दैट आर स्टूडेंट्स गेट suitable learning environment and we provide them reasonable accommodation. I'll be talking about reasonable accommodation after a while. And then we need to enhance gender balance in admission in higher education because we are talking about SADGs ki baat ho rahi hai, toh gender balance ki bhi bahut baat hai, kyunki aap log Mumbai mein hai ya main Delhi mein hoon, toh wahan shayad ek gender ratio ki baat na ho, lekin jaisa Saroj madam ne bhi kaha aur I agree with her ki bahut baar families mein jab limited fund hote hain aur unke paas ek boy hai aur ek girl है, तो वो कोशिश करते हैं कि लड़के को पढ़ाई के लिए भेजा जाए। अगर बाहर भेजना है तो पहले लड़के के ऊपर खर्च किया जाएगा, तब लड़की के ऊपर खर्च किया जाएगा। तो हमें वो जेंडर बैलेंस को, एडमिशन में जेंडर बैलेंस को इंश्योर करने की जरूरत है। देन एनहांस एरिया बाय एस्टेब्लिशिंग स्पेशल एजुकेशन जोन्स कंटेनिंग लार्जर नंबर ऑफ एसडीजीज। हालांकि इस बात पे हमारे स्पेशल एजुकेशन में के जो लोग हैं वो इसकी कई बातों से सहमत, इस बात से शायद सहमत नहीं होंगे कि हम स्पेशल एजुकेशन जोन्स बनाए जहां स्पेशल एजुकेशन वाले लोग अवेलेबल, एक तरह से कि जहां ज्यादा लोग हैं वहां हमने ये प्रोवाइड कर दिया। हम तो इंक्लूजन की बात करते हैं, हम तो ये कहते हैं कि हमारी हर क्लास में हमारा बच्चा जा सके, और क्लास में अगर एक भी बच्चा है तो उसकी नीड को हम ध्यान रखें। लेकिन यहाँ जो बात की गई है, अब हम ये नहीं कह सकते कि किस एरिया में डिसेबिलिटी वाले बच्चे ज्यादा होंगे। हाँ, अगर कंट्री वाइड बात करें तो हम कह सकते हैं कि ठीक है, ऐसे स्टेट में बच्चे ज्यादा हैं या इस एरिया में थोड़ा ये वाली डिसेबिलिटी ज्यादा है, उस हिसाब से काम किया जा सकता है। बट वी नीड टू प्रोवाइड दैट काइंड ऑफ सपोर्ट टू चिल्ड्रन। तो इसमें हम यही ना सोचें कि केवल स्पेशल एजुकेशन जोन्स ही होंगी, वहीं पे हम को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। एंड देन टीचिंग इन लोकल लैंग्वेजेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कल ही मैं एक न्यूज पढ़ रही थी कि इंजीनियरिंग में लोकल लैंग्वेजेस में कोर्सेज अवेलेबल है। इंजीनियरिंग जैसे सब्जेक्ट में अगर हम 8 लैंग्वेजेस में प्रोग्राम्स इंजीनियरिंग के कर सकते हैं, तो बाकी चीजें भी हम किया जा सकता है। लोकल लैंग्वेजेस में बच्चों का कंफर्ट लेवल ज्यादा होता है, बात करना ज्यादा इजी होता है, समझ जाना। कई बार क्या होता है कि हम समझ पाते हैं लेकिन हम अच्छे तरह से इंटरेक्ट नहीं कर पाते, तो लर्निंग में थोड़ा सा बाधा आ जाती है। तो इट इज बेटर कि हम उनको लोकल लैंग्वेजेस में भी पढ़ाएं। एंड देन स्कॉलरशिप्स फॉर एसडीजीज, एंड दैट इज वेरी वैलिड थिंग। एंड ये एनईपी में काफी प्रेशर, काफी फोकस किया गया है। एंड देन सपोर्ट टेक्नोलॉजी टूल्स फॉर बेटर टीचिंग आउटकम्स। तो ये एक इन्होंने अम्ब्रेला टर्म दे दिया कि टेक्नोलॉजी टूल्स फॉर बेटर टीचिंग आउटकम्स। अब जब हम पॉलिसी बना रहे हैं, जब हम इसमें काम कर रहे हैं, पॉलिसी बनने के बाद जब हम इम्प्लीमेंटेशन की बात कर रहे हैं, या हमारे कॉलेज के पास या हमारी यूनिवर्सिटी के पास जब इस तरह की चीजें आती हैं, तो टेक्नोलॉजी टूल्स में जब हम बात करेंगे तो ये जरूरी है कि ये टेक्नोलॉजी टूल्स हमारे स्पेशल बच्चे जो हैं, जो स्पेशल नीड के जो लोग हैं, उन लोगों तक एक्सेसिबल है कि नहीं है। So that we need to ensure the accessibility of this technology to every strata of society or every student should be available. So that is there. Next slide, please. Yeah. Steps suggested for higher education institutions in policy. पॉलिसी में कुछ स्टेप्स सजेस्ट किए गए हैं हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए। वन इज कंडक्ट आउटरीच ऑन हायर एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज एंड स्कॉलरशिप्स। लोगों को पता भी हो कि व्हाट काइंड ऑफ हायर एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज आर अवेलेबल एंड व्हाट काइंड ऑफ स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल, बिकॉज मेनी टाइम्स पीपल आर नॉट अवेयर व्हाट काइंड ऑफ फैसिलिटीज आर देयर।
I am sitting in Delhi, so I know what kind of schemes are there in education or what kind of schemes are available for persons with disabilities in Delhi or in India, because I am continuously working in that. But the parents of the children may not be knowing, and there are many scholarships or fellowships where very less person come. So we need to provide information on that. And even at your college level also, you can do that, because these kind of scholarships are available for students with disabilities that can be compiled, and that information can be given to these people. And then make admission process more inclusive, because during admission time, lot of students come, lot of parents come, and it is like everywhere there are people, usually when admission happens. And then submitting the fees and all those things. So if there is there are persons with disabilities, make sure that one single point information is there, single point support system is there for students with disability, or a window is there where like every need is provided there. Like they should not go here and there. So that kind of thing should be ensured. One person should be there. Then you need to make curriculum more inclusive. Yeah, that is acceptable to all, and we need to do that. And then ensure accessibility of all buildings. I have already spoken about that. We need to see our buildings are accessible. We also need to have, you know, exit plans also. Like suppose in case of emergency, and there is a deaf student in your school or college wherever you are, and something happens, so other students will listen the voice, but the deaf student, so how we will alarm them? So alarming signs should be there, so that thing should also be keep in mind while doing that. And then ensure accessibility of building, and then we need to develop bridge courses for students that come for disadvantaged educational background. Many times students are not very fluent in English. बहुत बार अंग्रेजी में उन्हें कोई समस्या हो रही होती है. इंग्लिश वाले जो बच्चे आ रहे हैं, अगर हिंदी की वहाँ ज़्यादा पढ़ाई है तो उनके लिए हिंदी का ब्रिज कोर्स दिलवा सकते हैं. या मैथमेटिकल कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ जो भी जिस भी सब्जेक्ट में स्टूडेंट्स हमारे एनरोल्ड हैं उनकी जो जिस एरिया में थोड़ा कम है, तो अगर हम ब्रिज कोर्स उनको दे दें एक महीने का या दो महीने का, उस तरह से उनको वी नीड टू प्रोवाइड दैट काइंड ऑफ सपोर्ट. So that is very important. And then we need to provide suitable counseling and mentoring, because students, when they come to higher education system, they may have some counseling issues, and especially the children with disabilities, they have many issues. So we need to provide that kind of support to them, and mentoring is required, because and in that mentoring we need to be very cautious also. We should not sympathize with the students. We need to empathize with these students, and we need to provide them reasonable accommodation. Accommodation means we need to provide the support to these students. जितनी हमें उन बच्चों को मदद की जरूरत है केवल वही प्रोवाइड करें, ना कि हम उनका सारा काम कर दें. जैसे कि हमारे पास अगर एक बच्चा है जिसको डिसर्टेशन करना है, एक स्टूडेंट है जिसको एक डिसर्टेशन तैयार करना है, उस डिसर्टेशन को और डिसेबल बच्चा है, डिसर्टेशन को तैयार करने के लिए कौन कौन से मटेरियल की जरूरत होती है, उसको कैसे आप अगर जो मेंटरिंग कर रहे हैं हम उसको समझा सकते हैं कि डिसर्टेशन में आपको ये एस्पेक्ट्स रखने हैं, इस बुक को पढ़ लीजिए, या ये नोट्स हैं, वो नोट्स हमने उनको दे दिए, तो ये तो हो गया कि हमने उनको रीजनेबल अकोमोडेशन दी. अगर कोई ब्लाइंड स्टूडेंट है तो हमने उसको सॉफ्ट कॉपी प्रोवाइड कर दी, ईमेल कर दिया उस मटीरियल का, ये हुआ रीजनेबल अकोमोडेशन. लेकिन अगर हमने सोचा कि अरे बेचारा ये बच्चा है, इससे कैसे होगा, हमने उसको पूरा उठा के डिसर्टेशन किसी बच्चे का दे दिया, या हमने पूरा उसको खुद लिख के दे दिया कि ठीक है आप आओ बैठो हम लिख के दे देते हैं आप इसको कर लीजिए, तो दैट इज नॉट रीजनेबल अकोमोडेशन. दैट इज लाइक मेकिंग दैट चाइल्ड हैंडीकैप.
हम उसकी जो क्षमताएं हैं उनको हम कम कर रहे हैं. तो वी नीड टू प्रोवाइड रीजनेबल अकोमोडेशन, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड वी ऑल्सो नीड टू हैव अ थिन यू नो थिन लाइन बिटवीन लाइक यू नो मेकिंग द स्टूडेंट विद डिसेबिलिटी empowered to do that thing, or making the child dependent on others. So reasonable accommodation ke waqt hame ye dekhne ki zarurat hai that the person is not hiding behind their disability, because I am a disabled student, so I should be provided all that. So that thing should be kept in mind during exams and during their studies also. So we need to provide reasonable accommodation. So that is the thing. I think I have explained it to you. And yes, yeah. And then sensitization of faculty, counselors, staff and students on various issues related to disabilities. So ye bahut zaruri hai. Hum log mera university bahut badi university hai, pure desh mein hamare 56 regional centers hai. To hum log apne campus mein hamare 21 school of studies hai. तो उन वहाँ की बहुत सारी फैकल्टी हमारे यहाँ 1000+ एकेडमिक एंड टीचर्स हैं. तो उन लोगों के साथ टाइम टू टाइम हम लोग इस तरह के सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम करते रहते हैं, क्योंकि देर आर प्रोफेसर्स, देर आर पीपल हु आर वेरी वेल वर्स्ड अबाउट देयर सब्जेक्ट, बट दे डोंट नो अबाउट डिसेबिलिटी. सो वी कीप डूइंग दीज प्रोग्राम्स उन लोगों के साथ. तो कल इसी तरह का एक प्रोग्राम हमने अपने रीजनल सेंटर के साथ दिल्ली में किया, एंड वहाँ हमने उन लोगों को काफी सब चीजों के बारे में बताया. तो पता चला कि कई सारे लोग हैं जिनको पता नहीं होता है कि किस तरह से हम डिसेबिलिटीज में काम करें, या डिसेबिलिटी होती क्या है, किस तरह की डिसेबिलिटी है. क्योंकि आज की डेट में जो डिसेबिलिटी है और जो सिनेरियो 5 साल पहले था, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन दैट. टर्मिनोलॉजी में भी चेंज आया है. वी नीड टू नो अबाउट दैट. तो इस तरह की सेंसिटाइजेशन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कि फैकल्टी, काउंसलर्स अगर आपके यहाँ है, और हमारे डिस्टेंस एजुकेशन में जो लोग काम करते हैं वहां हम काउंसलर शब्द इस्तेमाल करते हैं. जो हमारे स्टडी सेंटर पे जो टीचर्स पढ़ाते हैं उनके लिए हम काउंसलर शब्द का इस्तेमाल करते हैं. स्टाफ का सेंसिटाइज होना बहुत जरूरी है. आपके यहाँ जो भी ऑफिस में स्टाफ है, आपके यहाँ जो गार्ड्स हैं, आपके जो सपोर्ट स्टाफ है, दे शुड ऑल्सो बी सेंसिटाइज टुवर्ड्स डिसेबिलिटी. तो गार्ड को पता होना चाहिए कि अगर डिसेबिलिटी वाला व्हील चेयर यूजर कोई स्टूडेंट आता है तो उसके लिए उनको दरवाजा किस तरह से खोलना है, या अगर ब्लाइंड स्टूडेंट आता है तो उनको किस तरह से मदद करनी है. हम लोगों ने अपने यहाँ हमारे यहाँ जितने भी सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनको एक बार इसी तरह का पूरा ट्रेनिंग दिया, एंड उसका फल परिणाम ये हुआ कि कोई भी डिसेबल्ड अगर इग्नू में आता है हमारे यहाँ, अगर वो पूछता है सेंटर के बारे में, तो हमारे गार्ड्स उनको हमारे यहाँ तक छोड़ कर आते हैं. तो दे आर अवेयर ऑफ दैट. सो दैट काइंड ऑफ थिंग शुड बी देयर. यस. और इसके अलावा डिस्क्रिमिनेशन और एंटी हरासमेंट रूल्स जो हैं वो स्ट्रिक्टली इन्फोर्स करने चाहिए. हमारे यहाँ आप लोगों को भी पता है, हायर एजुकेशन सिस्टम में पहले रैगिंग काफ़ी होती थी, अब सभी लोग उसके लिए एक एफिडेविट दिया जाता है कि हम रैगिंग नहीं करेंगे या सर. तो ख़ास तौर से ये बहुत चांस होते हैं कि जो हमारे डिसेबिलिटी वाले बच्चे हैं, जो लोगों को डिसेबिलिटी है, उनके साथ हैरासमेंट हो, और कई बार बुलिंग भी होती है कॉलेज लेवल पर. तो वी नीड टू बी वेरी स्ट्रिक्ट अबाउट दैट, सो दैट दे डोंट फील फ्राइटेंड. एंड वी नीड टू प्लान our action plan for increasing the participation. तो किस तरह से हम इन students का participation अपने higher education institution या अपने college के level पर बढ़ाएंगे, तो उस तरह के plan भी हमें बनाने की जरूरत है कि कैसे हम करेंगे. तो yeah, next slide please. What can you do? Because it is a college, so my suggestion would be single point support system to students with disabilities in the college or a university, wherever you are, or a school. You need to, like, they should not go here and there for their support. We need to provide that. If that person need to ask something, that should be the duty of that person. वो पूछे अपने college से, अपने teachers से, अपने concerned faculty से कि madam इस तरह की समस्या है, हम क्या करें. ना कि student को हम भेजें, तो वो हमें देखने की जरूरत है. Accessibility in building,
को बनाने की बहुत जरूरत है. एक्सेसिबिलिटी ऑफ स्टूडेंट मटेरियल, नोट्स जो बच्चों को दिए जा रहे हैं, असाइनमेंट्स जो दिए जा रहे हैं, क्यों असाइनमेंट में कई बार स्टूडेंट्स जो हैं उनको सॉफ्ट कॉपी की अगर जरूरत है तो वो दिया जाए. सर्कुलर्स जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो भी सर्कुलर्स होते हैं वो स्कैन करके डाल दिए जाते हैं, और स्कैन सर्कुलर जो है वो ब्लाइंड लोग जो है वो स्क्रीन रीडर उस पर काम नहीं करता. तो हमें ये जरूरत है कि अगर हम किसी को भी कोई सर्कुलर भेज रहे हैं तो उसकी स्कैन कॉपी ना भेजकर वो उसका जो नॉर्मल जो वर्ड की जो फाइल में होता है वो अगर हम ईमेल के थ्रू भेज दें तो दैट वुड बी यूजफुल. तो ये हमें देखने की जरूरत है. इसके अलावा प्रैक्टिकल्स जिन भी सब्जेक्ट्स में, अगर साइंसेज में है, अगर वहाँ प्रैक्टिकल्स करने, अगर केमिस्ट्री में कोई स्टूडेंट एनरोल है और लैब्स की जो डेस्क है वो बहुत ऊंची होती है, तो वो किस तरह से पहुंचे इन लोगों की सिक्योरिटी की भी बहुत जरूरत, सेफ्टी के लिए भी हमें ध्यान रखने की जरूरत है. तो सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए जरूरी है कि हमारे इस तरह के स्टूडेंट्स अगर हैं तो वो एसिड्स अगर कहीं हैं तो उनसे किस तरह से, किस लेवल पे वो एसिड्स रखे गए हैं और कैसे ये क्लासेस अपनी करेंगे. और प्रैक्टिकल्स अगर हो रहे हैं, अगर लोअर लेवल का अगर हमें ज़रूरत है बेंच की, लेकिन जनरली क्या होता है कि कॉलेजेस में हर सारे जो भी वर्क स्टेशंस बने होते हैं लैब्स में सब एक तरह के बने होते हैं, लेकिन अब हमें ज़रूरत है कि जब भी हम इस तरह का काम करें अपने कॉलेज में, या अगर हमारे पास इस तरह का स्टूडेंट इन्वॉल्व है तो बहुत ज़्यादा उसमें कुछ इतना खर्च नहीं आता है, तो हम उस तरह कुछ स्पेशल नीड्स के स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते हैं हुए वो चीज़ बनवाएं. और कई बार ये होता है कि हम जब उनका प्रैक्टिकल ले रहे हैं, प्रैक्टिकल के वक्त के लिए भी, कल ही मेरे पास एक स्टूडेंट का ये था कि जब एग्ज़ाम हो रहा होता है तो हमारे यहाँ रूल है, इवन आपके यहाँ भी होगा, कि जब भी कोई स्टूडेंट हमारा एग्ज़ाम देने के लिए आता है तो दे आर नॉट अलाउड टू कीप मोबाइल फ़ोन विद देम. बट अगर कोई ब्लाइंड स्टूडेंट है और उनका ये रिक्वेस्ट है कि हम अपना, हमें ये अलाउ कर दें कि हम अपने फ़ोन को अपनी पॉकेट में रख दें, क्योंकि वो उस फ़ोन को कहाँ देंगे. क्लास के बाहर अगर उन्होंने रख दिया तो वो सेफ नहीं है, टीचर मना कर रहे हैं कि हम अपने पास नहीं रखेंगे तो क्या करें. तो ऐसे वक्त में अगर जो डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं उनको हम ये अलाउ कर दें कि आप स्विच ऑफ करके फ़ोन अपने पास रख लें तो दैट कैन बी अ गुड जेस्चर फॉर दैम दोस्त स्टूडेंट. तो इस तरह की चीज़ें हमें करने की ज़रूरत है. और प्रैक्टिकल्स का हो गया सर्कुल, एंड देन वी नीड टू हैव ओरिएंटेशन ऑफ फैकल्टी एंड स्टाफ टुवर्ड्स द नीड्स ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज. ये ऑलरेडी आई हैव स्पोकन अबाउट दैट. देन फ्लेक्सिबिलिटी इन थ्योरी एंड प्रैक्टिकल बेस्ड एग्जामिनेशंस, इन स्टूडेंट्स की नीड्स को ध्यान रखते हुए अगर हम उसमें कुछ फ्लेक्सिबिलिटी ला दें. ये नहीं कह रही क्योंकि हमारा, आई एम ऑल्सो इन एजुकेशन सिस्टम, तो एजुकेशन सिस्टम में बहुत बार ये इशूज़ होते हैं कि हमारी पॉलिसी ये नहीं कहती, हम इस तरह के एग्जाम्स नहीं कर सकते. बट वी नीड टू लाइक एज अ कॉलेज, बिकॉज नाउ द पॉलिसी इज देयर एंड पॉलिसी वुड बी लाइक इम्प्लीमेंटेड वन डे और अदर, तो दैट टाइम वी नीड टू प्रोवाइड दैट. एंड देन प्रोवाइड रीजनेबल अकोमोडेशन टू स्टूडेंट्स एट वेरियस लेवल. तो रीजनेबल अकोमोडेशन की मैंने बात कर ही ली है कि हर लेवल पे हमें ज़रूरत है कि उनको रीजनेबल अकोमोडेशन, मतलब जितनी मदद की उनको ज़रूरत है उतनी मदद हम उन बच्चों को, उन स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर दें. एंड ये नहीं है कि हम उनके लिए सब कुछ करके दे दें, और ऐसा भी नहीं है कि हम उनके लिए कुछ ना करें. तो वी नीड टू हैव दैट काइंड ऑफ थिंग्स फॉर देम. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. आई थिंक यस. Thank you, and with this I would end my session. And I feel the NEP, the provisions of NEP in various sections that has been given, that would make justice for students with disabilities and especially in higher education. So we are looking forward for implementation of this policy, and role of each one of us would be very important for implementing this policy. Thank you all. Thank you, ma'am. Thanks a lot. जी मैम, इतना सटीक और इतना प्रेरणादायी आपने उद्बोधन दिया है. इस बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, पूछ रहे हैं लोग, और कमेंट्स तो बहुत सारी की हैं इन्होंने.
आपने जिस तरह से कहा सबसे ज्यादा जरूरत जो है वो हम टीचर्स को समझने की और संवेदनाशील होने की और पूरे समाज को समझने की, और बहुत सारी आप लोगों ने जो बात बहुत सारी आपने जो बातें की, जैसे आपने सुगम्य पुस्तकालय के बारे में कहा, ज्ञान कोश के बारे में आपने कहा, परंतु यहाँ पर जो कमेंट्स आई है मैडम वो प्रोएक्टिव सपोर्ट जो आपने भी कहा उसके बारे में बहुत सारी कमेंट्स आई हैं कि प्रोएक्टिव सपोर्ट हर लेवल पे मिलना चाहिए, तभी जाकर के ये जो सुविधाएं बताई हैं और प्रोस्पेक्ट्स जो हमें मिलेंगे एनपी 2020 के वो मिलेंगे। मैडम मैं कुछ एक क्वेश्चंस जो आए हैं वो आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूंगी। शरद गंगवार सर पूछ रहे हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शास्त्रीय भाषाओं को जो बढ़ावा देने का प्रावधान है उसका उत्तर आप भी अगर दें उनको, तो जिस तरह से सृजनात्मक रूप से सहायता करेंगी वो, तो एक वो बात कह रहे हैं। और एक क्वेश्चन हमारे सामने आया है मैडम, वो है कि मैं एक साथ पूछ लेती हूँ। जो शास्त्रीय भाषाओं की जो बात की गई है, क्योंकि आज का जो वक्त है बहुत सारे लोग हैं जो इससे संबंधित काम भी करना चाहते हैं या बहुत जरूरत भी है प्रोफेशनल्स की। पहले जो होता था पहले उस तरह का एक इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट नहीं था, लेकिन अभी जो है ये बहुत जरूरत है। और मैं जब देखती हूँ मेरे जो दोस्त हैं जो विदेशों में रहते हैं ना, तो वहाँ भी बहुत बड़ा स्कोप है इन लोगों के लिए कि किस तरह से यज्ञ किया जाए, अनुष्ठान किस तरह से किया जाए, क्या क्या हमारी संस्कृति में क्या क्या चीजें है और किस तरह से ये सब। तो ये आज की जो डेट है इस वक्त जो है काफी लोग इस तरह से, इसका मुझे लगता है कि इसका एक स्कोप जो है जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हैं तो दैट वुड बी देयर। एक और क्वेश्चन है, अकादमिक क्रेडिट बैंक क्या शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक अपव्यय को बढ़ावा देगा, क्योंकि विद्यार्थियों के पास अपनी पढ़ाई को बीच में छोड़ने का कोई विकल्प रहेगा इसमें, ये पूछा है शरद गंगवार सर ने। देखिए जो एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट वाली जो बात है, अगर मैं अपने विकलांग स्टूडेंट के हिसाब से कहूँ, या बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं, क्योंकि मैं देखती हूँ मेरे साथ जब हम लोग पढ़ रहे थे तो कई हमारे फ्रेंड्स थे कि उन्होंने जैसे पीएचडी कर रहे थे हम लोग, तो हम पांच दोस्तों ने शुरू की और उसमें से हम तीन दोस्त पूरा कर पाए, दो लोगों का पीएचडी रह गया और एक हमारी दोस्त थी जिसने बहुत अच्छा काम किया था और उसकी बहुत हर जगह बहुत तारीफ हो रही थी। एंड फिर यही हुआ कि वो नहीं कर पाई, फिर उसकी शादी हो गई और उसका काम वो वहीं रह गया। एंड देन 6-7 ईयर्स के बाद फिर उसको लगा कि मुझे कुछ करना चाहिए, व्हेन शी मेट मी एंड शी सॉ कि आई एम प्लेस्ड सो वेल दिस एंड दैट, एंड देन शी सेड कि नहीं मुझे करना है, चलो तुम मेरे साथ चलो। तो आई टुक हर टू माई टीचर एंड जो भी हमारे उस वक्त के प्रोफेसर थे हम उनके पास गए, हमने उन्हें कहा एंड ही वॉज वेरी एंग्री। तो फिर किसी तरह से हमने करके उसको शुरू कराया, बट उसको फिर ऑल ओवर अगेन सारा शुरू करना पड़ा। तो इस तरह की जो खास तौर से लड़कियों के साथ, और अगर आप विलेज में भी देखें, क्योंकि हमारा इंडिया में 70% पॉपुलेशन हमारी गांव में रहती है, तो बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं कि जो पढ़ाई करना चाहती हैं, शादी हो जाती है उनकी तो वो छोड़ देती हैं, तो वो आगे आके इस एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में अगर उन्होंने जो पढ़ाई की है वो वहां रहेगा तो वो आगे इसको कर सकते हैं। और अगर मैं डिसेबल्ड स्टूडेंट्स के हिसाब से कहूँ तो उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कई बार हेल्थ कंडीशंस ऐसी हो जाती है, सर्वल पालसी है बच्चे को, कई बार फैमिली वाले सोचते हैं कि चलो कोई कहीं सर्जरी की जरूरत है, अगर बच्चे को बेड रिडन है बच्चा, कोई और थेरेपी दे रहे हैं तो वो उसको नहीं कर पाते हैं। तो कम से कम जितना किया है वो हमारा एक जगह अवेलेबल होगा। और कई बार ये भी होता है कि इकोनॉमिक रीजन से बच्चे पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, तो इकोनॉमिक कारण से भी, और बाद में अगर वो उसको जाके पूरा करना चाहते हैं तो वो पूरा कर सकते हैं। तो आई थिंक दैट इज अ वेरी वेलकम स्टेप, और हमारे डिसेबिलिटी वाले बच्चों के लिए और फीमेल्स के लिए, और आई थिंक स्टूडेंट्स के लिए भी, और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले लोगों के लिए भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीजें हैं। क्योंकि मैं खुद, मेरे सामने कई ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि बच्चा इंजीनियरिंग कर रहा है लेकिन उसने उस वक्त हुआ कि हाँ लड़का है, पढ़ाई नहीं हो पा रही है, एंड थोड़ा उस एज में लगता है कि नहीं मुझे पढ़ाई नहीं करनी है, मुझे किसी तरह से मैं पास हो जाऊंगा, उसने पढ़ाई छोड़ दी। बाद में उसका शादी हो गई, अच्छी फैमिली है, सब कुछ है, शादी हो गई, शादी होने के बाद वाइफ पढ़ी लिखी आ गई, तो वाइफ के साथ उसको भी लगा मुझे पढ़ाई करनी है, तो पढ़ाई करनी है तो कैसे पढ़ाई करेगा,
तो फिर देन ही गॉट मोटिवेटेड कि नहीं नाउ आई नीड टू स्टडी. तो वो इंजीनियरिंग तो इस वक्त नहीं कर सकता क्योंकि उसका वो सिस्टम ही नहीं है, वो कोई एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट भी नहीं है, वो सब चीजें नहीं है. देन ही टुक एडमिशन इन फिजिकल एजुकेशन एंड आई हेल्प दैट स्टूडेंट टू टेक एडमिशन इन फिजिकल एजुकेशन एट द एज ऑफ 30. He did his BPED, MPED, and then he did his sports MBA in sports management, and then recently he qualified NET examination. So now he's faculty somewhere. So these are, you know, these are some, these kind of things are available there. So that would be very good for them. जी मैम, एक क्वेश्चन पूछा है माहेश्वरी मुरडेश्वर मैडम ने. वो पूछ रही है कि व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ स्टूडेंट्स ड्यूरिंग एनरोलमेंट एंड आर देयर एनी ड्रॉपआउट्स. एनरोलमेंट वेयर? इन हायर एजुकेशन. या एक्चुअली आई टोल्ड यू ओनली 4.65% स्टूडेंट्स गो इन हायर एजुकेशन एंड ड्रॉपआउट्स आर यूजुअली इन प्रोफेशनल कोर्सेज ड्रॉपआउट्स आर वेरी लेस. But if you go for distance education, because in distance education there are many students who enroll for that for those courses, but dropout rate is very high, and that is the reason whenever anybody asks like institutions like us, so we tell what is our enrollment. We don't tell about the passing out percentage, and it is a fact. Passing out percentage in distance education system is very less. And the higher the passing out percentage in the professional programs are higher. कई बार कर लिया ठीक है social work में मुझे करना है and then I took admission and I don't sit for exam and all those things are there. So that is. दूसरा हम लोगों ने एक और मैं आपको बताना चाहूंगी, जैसे होता है ना रीजनेबल अकोमोडेशन देने की बात है कई बार. ये तो आज हमारे पास नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है. इससे पहले हम लोगों ने अपने हमारे कोर्सेज में जितने भी स्टूडेंट्स एनरोल होते हैं, जो भी डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं, वी गिव देम 2 years एक्स्ट्रा टाइम टू कम्प्लीट देयर. दैट इज जरूरी है, दैट वी आर प्रोवाइडिंग. एक और क्वेश्चन है, अर्चना शुक्ला मैडम पूछ रही हैं, कैन एवरी कॉलेज हैव वन विंडो स्पेशली फॉर स्पेशल पॉपुलेशन? यस, दैट इज व्हाई आई एम लाइक, सपोज आई डोंट से लाइक यू नीड टू क्रिएट अ बिगर थिंग फॉर देम. लाइक अगर हमारा स्टाफ है कॉलेजेस में, जनरली जो कॉलेज में होता है एक ऑफिस होता है, 4-5-6 लोग वहां काम करते हैं, तो उसमें से अगर हम एक क्लर्क है हमारे, या जो भी असिस्टेंट है, या जो भी हमारे बड़े बाबू, व्हाटएवर आप लोग कहते हैं उसको, आपने उनको ये कह दिया कि ये डिसेबल्ड हेल्प डेस्क है, हेल्प डेस्क फॉर स्टूडेंट विद डिसेबिलिटीज. हमारे यहाँ जैसे इग्नू में हमारा रीजनल सेंटर है दिल्ली में, एक तो हमने वहाँ इस बात को शुरू कराया, तो एक पर्सन वन ऑफिसर इज रिस्पॉन्सिबल. कोई भी डिसेबल्ड अगर आता है उसको तो नहीं मालूम मुझे कहाँ जाना है, लेकिन वहाँ जो भी प्योन बैठा होगा, जो भी सिक्योरिटी गार्ड होगा, तो ही और शी विल से कि भाई आप उन वाले साहब के पास चले जाइए, वो आपका काम करेंगे. तो अब आपको सबके पास जाके अपने को बार बार इंट्रोड्यूस कराने की जरूरत नहीं है, आप उनके पास जाइए एंड ही और शी विल डू दैट वर्क. That is a doable thing. And even if like academic support की भी बात है, जैसे आपके कॉलेज की अगर हम बात करते हैं कि बच्चों को कोई academic support की बात है, तो academic support के लिए भी ये जरूरी है, discipline specific support भी हम लोग provide कर सकते हैं. जैसे economics में अगर कोई student हमारा enrolled है, तो economics में हो सकता है आपके पास कई faculty हो, तो किस में से कौन सी faculty आपको लगता है who is willing? Yeah. एक तो चीज़ है कि एक willing वाली बात है, या उनके program में वो बच्चा अगर enrolled है, वो हमें देखने की, तो देन दैट काइंड ऑफ सपोर्ट शुड बी प्रोवाइडेड. काउंसलिंग सपोर्ट कैन बी प्रोवाइडेड बाय साइकोलॉजी पीपल, सो दैट काइंड ऑफ. जी मैम, मैं हम लोगों के यहाँ भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हियरिंग हैंडीकैप मैम पहले से ही आते रहे हैं, आज भी हैं, और मैं स्पेसिफिकली, मुझे ये लग रहा है कि आज ये जो हमारा ऑनलाइन टीचिंग जो चल रहा है, जब वो क्लास में रहते हैं तो हम उन्हें सामने सामने बात कर पाते हैं, पर जब अभी ऑनलाइन टीचिंग जब हमारा चल रहा है, तो थोड़ा सा एक तरह से ऐसा हो रहा है कि हम उन्हें स्क्रीन दिखा के थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं, या चैट बॉक्स में लिख के एक्सप्लेन कर रहे हैं. इस तरह से हम लोग भी थोड़ी थोड़ी कोशिश कर रहे हैं, पर मुझे ऐसे लग रहा है, अभी हमारे प्रिंसिपल मैडम से भी बात हो रही थी, मैडम ने कहा
कि हमारे टीचर्स के लिए या सारे टीचर्स के लिए ये इस तरह के जो प्रोग्राम्स हैं जिसे रिफ्रेशर कोर्स कहे जा सकते हैं या कोई और भी शॉर्ट टर्म कोर्सेज कहे जा सकते हैं कि जो संवेदना बढ़ाए एज ए टीचर ऑल्सो, इन्हें होने की बहुत जरूरत है। हमारी मैडम एक स्टूडेंट मैं उल्लेख करना चाहूंगी, उसका सना अंसारी, वो आज स्पेशल हमारे यहाँ पे थी, हियरिंग इम्पेयर्ड स्टूडेंट, उसने बीए किया, फिर बाद में एमए किया, फिर बीएड भी किया और आज वो अपने हस्बैंड के साथ बाहर है, यूरोप में रहती है और वो शी इज वर्किंग एज अ टीचर। तो थैंक यू सो मच मैम, आपका उद्बोधन जो था बहुत ही अच्छा था। और क्या करना चाहिए टीचर्स को, खास करके हम लोगों को क्या करना चाहिए और एनईपी 2020 में किस तरह से हम भी अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, मैम इसके बारे में आपने बहुत अच्छी बात बताई, तो आपका मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहती हूँ मेरे कॉलेज की ओर से और हम सभी की ओर से, खास करके हम सब टीचर्स की ओर से। और जैसा कि आपने बताया कि प्रोएक्टिव होने की जरूरत है हम सबको, तभी जाकर के हम लोग ये कह पाएंगे मैडम कि शिक्षा को सबके लिए आम करना है ताकि पढ़ लिख कर हर कोई खास बन सके। यही बात आपकी जो उद्बोधन है जो आपने प्रेजेंटेशन दिया उसमें से समझ में आती है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर हिंदू। धन्यवाद श्रुति जी। और एक बात मैं ऐड करना चाहूंगी यहाँ पे कि जैसे आपने बताया कि आपके पास डेप्थ स्टडी, आप उसकी एक इंटरप्रिटेशन इस में रख सकते थे कि मैंने कई प्रोग्राम्स ऐसे किए हैं जो डेफ स्टूडेंट्स के साथ किया। अभी पीछे मैंने एक प्रोग्राम किया था, इसमें 100 डेफ स्टूडेंट्स ही थे एंड आई वाज टेलिंग देम अबाउट इग्नू प्रोग्राम्स। वो पूरा मैं जो भी बोल रही थी मुझे थोड़ा धीरे बोलना पड़ रहा था और जो मैं बात कर रही थी उसका इंटरप्रिटेशन उन बच्चों तक जा रहा था, बच्चे जो कह रहे थे वो मुझ तक इंटरप्रेटर के माध्यम से पहुंच रहा था। बहुत ही अच्छा सुझाव है, हम इनके पेरेंट्स या इनके भाई बहनों का सहारा लेते हैं मैम। बिल्कुल, आप सिबलिंग्स के माध्यम से आप ये कर सकते हैं। जी मैम। रही आपका जो फैकल्टी प्रोग्राम, हम लोगों ने अभी पिछले एक में लास्ट अप्रैल में हमने किया, हमारे जो फैकल्टी मेंबर्स हैं उनके लिए 5 दिन का एक ट्रेनिंग प्रोग्राम किया, फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो कि हमारे टीएस और इसके लिए भी उन लोगों को बेनिफिशियल रहेगा। 5 डेज ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑन डिसेबिलिटी, ऑन नीड्स ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटी, बहुत जरूरी है, बहुत ही आवश्यक है सारे टीचर्स के लिए। मतलब मुझे तो लग रहा है कि कंपलसरी होना चाहिए, अन्यथा ये बढ़ेगी नहीं, संवेदनशीलता जो है और एक प्रोएक्टिवनेस है वो बढ़ेगा नहीं, इवन टीचर्स में बहुत जरूरी है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर हिमलता मैम, आप लोगों का भी बहुत धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए और इतनी पेशेंस शेयरिंग के लिए। थैंक यू ऑल द पार्टिसिपेंट्स। थैंक यू सो मच मैम। ओवर टू अजीता मैडम। मैम ओवर टू अजीता मैम। Thank you, Shruti ma'am. I now invite Mr. Ravi Prakash Singh, in special education, to give his feedback on today's session. Mr. Ravi Prakash Singh. Thank you so much, ma'am. Am I audible? Hello, ma'am. Madam, am I audible? Awaaz aa rahi? Yes, Ravi, thank you so much ma'am, and I am thankful to Principal Madam and Shruti Madam, Dr. Shruti Madam from Marwadi Sammelan B.M. Ruiya Girls College and Sitaram Devra Institute of Management Study for conducting this wonderful webinar on a very important aspect. Already aapka ye 10th webinar and now you are in double digit on national education policy, and a lot of aspects are there which we need to understand, because the whole scene of the education system is going to change in coming decade. So isme jo hamare resource person the Professor Saroj Sharma madam from National Institute of Open Schooling chairperson, she has highlighted lot many things, especially initially she highlighted that how our inclusion is not a new concept for us, it is already there in our ancient education system, and she was very right, because lot of examples we can quote from our education system
whether it is Panch Tantra or Patanjali Yoga Sutra, a lot of things have been done in terms of education of children with special need. She also highlighted on the inclusion is an umbrella term. And when we talk about inclusion, it is not just for persons with disabilities only, but other socio and economic disadvantageous categories are the part of this particular inclusion concept, which also include transgenders, girls, people from SCST, minorities, and lot many other socio-economic disadvantages group. So she was quite right. And also she has highlighted that how NIOS is taking effort for the implementation of this new education policy, whether it is in the terms of coming up with a module on sign language, which is very, very important. And this year we know that our 26th January parade, one tableau was related with sign language only. So Government of India is focusing much on that. Apart from that, madam also, since she was the part of the committee for framing this new education policy, so she has discussed a lot of aspects which we were not much aware till now about the new education policy, especially in terms of inclusion. And it is a very enriching and enlightening session for us. And also our second speaker of the day, Dr. Hemlata Madam, Director NCDS IGNO. Madam focus mainly on the inclusion of persons with disability in higher education setup. As Madam rightly said, that under RPWD Act, the reservation for person with disability in higher education system is given 5% now, but only 4.6% around that of overall disability population is under higher education. So this is a matter of concern for everybody. And nowadays, after implementation of IDSS as well as this Samagra Shiksha Abhiyan, a lot of population is coming to the higher education system, which was not there earlier. So how we are going to accommodate that, how we prepare ourselves as a higher education institution to accommodate all the people who are willing to get into the higher education system, that is very important. And ma'am, we got a lot of insights from you, you know, and we can, we have a lot of takeaway. We will go and think on all those aspects, how we can provide reasonable accommodation to person with disability so that they can smoothly get included into higher education system. So once again, as a participant, I thank you all for organizing this wonderful webinar on this very important aspect of new education policy. Thank you very much. Thank you, Raviji. Thank you, Raviji. Thank you, sir. We once again take the opportunity to thank our esteemed resource persons, Professor Saroj Sharma and Dr. Hemlata, for sharing valuable knowledge and information with us on the topic of mainstreaming and inclusive of and inclusion of students with special needs. Thank you, madams, once again. I now invite Dr. Beenu Singh for the vote of thanks. Good afternoon, one and all. On behalf of my college, BM Riya Girls College and Sitaram Deora Institute of Management Studies, conducted by Marwadi Sammelan, I am Dr. Beenu Singh, Assistant Professor of Economics. It's an honor to have been asked to offer vote of thanks on occasion of Day 10 series of National Education Policy 2020, Prospects and Challenges in Higher Education, Mainstreaming and Inclusion of Students with Special Need, organized by Psychology Unit and Counseling Cell Mantrana and in God, the association with IKC cell of our college. On behalf of our college and entire management group here, I am very heartily gratitude to all the speakers for saying their graceful words with today's webinar. The honorable and respected speakers, resource person, Professor Saroj Sharma, Chairperson, National Institute of Open Schooling, Noida, India,
and her topic of inclusion is envisaged in NEP 2020 and role of open and distance education. Thanks, madam, for your enlightening view. She have elaborated with the example of Ashtabrak work of our ancient. So, madam, we are honored to have you with us. Our second resource person, honorable and respected resource person, our speaker, Dr. Hemlata, madam, Director, National Center of for Disability Studies, Center for Disability Studies in the Indira Gandhi National Open University, New Delhi. Your topic, role of Higher Education Institute for Inclusion of Students with a Disability. Madam, we are honored to have you, and you have elaborated all with a very good example. Whatever event we organize, all credit goes to our constant support of our management of Marwari Sammelan. I would like to express my gratitude to the president of Marwari Sammelan, Advocate Sri Sushil Vyas ji, Honorary Secretary of Marwari Sammelan, Sri Suresh Devraj ji, and trustee and convener of Degree College, Sri Srikant Dalmia ji, and convener of Sitaram Devra Institute of Management Studies, Sri Vijay Singhal ji. With your able guidance and constant support, we are able to organize such a wonderful webinar. A lovely and warm greeting to our most valued and worthy and pillar of strength to conduct such a wonderful webinar, and all the other events organized in our college, our source of inspiration, our principal, madam, Dr. Santosh Kolkak, madam. Thank you, madam. I would like to thank our cultural in charge and associate professor in psychology, Srimati Sruti Ranade, madam. I would like to thank our technical team, Mrs. Pooja Rele, Dr. Kashyap Ganatra from Commerce Department, Dr. Hemlata Masiwal from Sociology Department, and Dr. Sunita Misra, madam, from Hindi Department. I would like to thank our IQC coordinator, Dr. Nurujia Kaji, for her constant effort and support. I would like to thank all the people who helped either directly or indirectly to make the event a grand success. I would also like to thank all my students and all the dignitaries from different universities and colleges, students and parents, and all the participants from different parts of India. I would like to thank Ravi Singh sir also for his honest feedback. And at last, I would like to announce about our forthcoming seminar on National Webinar Series 11. That topic of that series is National Education Policy 2020, Prospects and Challenges in Higher Education, a Roadmap for Transforming Higher Education. Is scheduled on 17th June by at 11:30 a.m. And eminent resource person are Dr. Vijay Joshi, Chief Consultant, RUSA Maharashtra, and Mr. Dr. M.U. Kharath, Professor and Head Computer Engineering Department, MET, Institute of Engineering, Nasik. I hope to, you all have will attend next seminar also. Thank you very much. जन गण मन अधिनायक जय हिंद भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 जय